بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة، قل هي مواقيت للناس والحج، وليس البر بأن تطهروا البيوت من ظهورها، ولكن البر من اتقى وأوتوا البيوت من أبوابها، واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين. وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم، والفتنة أشد من القتل. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام، والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، وأحسنوا، إن الله يحب المحسنين. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أقصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمرتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج، وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. بارك الله لنا ولكم في القرآن المبين، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى بالواد الكريم الملك بر الروح الرحيم ورب الحليم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في عظمة رسوله وشرف حبيبه، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ونبيك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جہاں اگر سے دیگر وہ ہے قم بإذن اللہ، جہاں اگر سے دیگر وہ ہے قم بإذن اللہ، وہی زمین وہی دبو ہے قم بإذن اللہ. کیا لوائے ان الحق و آتشیں جس نے تیری رگوں میں وہی خو ہے قم بإذن اللہ. حاضرین محترم، سلسلے وار درس تفسیر قرآن مجید کے ضمن میں یہ 18ویں نشست کے بعد منعقد ہو رہی ہے، اور اس 18ویں نشست میں سورۃ البقرہ کے رکوع نمبر 24 کے مضامین بیان کرنے کی سعادت حاصل کی جائے. ابھی آپ کے سامنے سورۃ البقرہ کا رکوع نمبر 24 پڑھا گیا، اس کی تلاوت کی سعادت حاصل کی گئی، جس کے ثواب کا شرف آپ کو حاصل ہوا. اس رکوع میں اسلام کا جو نظریہ جنگ ہے، جنگ کے سلسلے میں جو اسلام کا فلسفہ، اسلام کا نظریہ ہے، وہ پیش کیا گیا ہے. یہ مضمون آج کے دور میں غیر معمولی اہمیت رکھتا ہے، کیونکہ موجودہ زمانے میں اسلام کے دشمن اسلام کو بدنام کرنے کے لیے غلط انداز میں اسلام کے نظریہ جنگ کو پیش کر رہے ہیں. اب آپ ان مضامین کو سماعت کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اسلام میں جنگ کا نظریہ کیا ہے، اور اسلام کی ہدایت کیا ہے، اور اس کے ساتھ جو جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اسلام کے خلاف، اس کی حقیقت بھی ثابت ہو جائے گی، اور پتہ چلے گا کہ یہ صرف اور صرف الزام ہے، بہتان ہے، اور
सरासर झूठ है। इसके साथ इस रुकू में हज के और उमरे के चंद मसाइल बयान हुए हैं। उन मसाइल के ज़िमन में हम तफसील से तो काम नहीं ले सकते। एक तो ये कि ये मसाइल वो हैं कि जिनकी ज़रूरत हर किसी को हमेशा पेश नहीं आती। हज के उमरे को जाने वालों को इन मसाइल की ज़रूरत पेश आती है, आम लोगों की इसमें दिलचस्पी नहीं होती, नंबर एक। और नंबर दो, इन मसाइल को अगर पहले ही जिसमें पहली ही मरतबा पूरी तफसील के साथ अगर बयान कर दिया जाए तो इस बात का पूरा इम्कान है कि वो मसाइल जहन नशीन नहीं होंगे। चुनाचे यहाँ जो मसाइल बयान हो रहे हैं उन मसाइल को इख्तिसार के साथ बयान किया जाएगा और कोशिश ये की जाएगी कि मसाइल इस तरह आसानी के साथ बयान हो और इख्तिसार के साथ मुख्तसर बयान हो कि सुनने के बाद याद भी रहें। चुनाचे खबल इसके कि सूरतुल बकरा के इस रुकू नंबर 24 ये मजामीन की वजाहत पेश की जाए, पहले तर्जुमा समाप्त फरमाएं। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, दरियाफ्त करते हैं आपसे नए चांदों के मुतालिक, फरमाइए ये वक्त की अलामतें हैं लोगों के लिए और हज के लिए, और ये कोई नेकी नहीं कि तुम दाखिल हो घरों में उनके पिछवाड़े से, हाँ नेकी तो ये है कि इंसान तक़वा इख्तियार करे और आया करे घरों में उनके दरवाज़ों से, और डरते रहो अल्लाह से इस उम्मीद पर कि कामयाब हो जाओ, और लड़ो अल्लाह की राह में उनसे जो तुमसे लड़ते हैं, और उन पर ज़्यादती ना करना, बेशक अल्लाह दोस्त नहीं रखता ज़्यादती करने वालों में, और कत्ल करो उन्हें जहाँ भी पाओ और निकाल दो उन्हें वहाँ से जहाँ से उन्होंने तुम्हें निकाला था, और फितना अंगेजी कत्ल से भी ज़्यादा सख्त है, और न जंग करो उनसे मस्जिद हराम के करीब यहाँ तक कि तुमसे वहाँ खुद वो जंग करने लगे, सो अगर वो लड़ें तुमसे तो फिर कत्ल करो उन्हें, यही सजा है काफिरों। फिर अगर वो बाज आ जाए तो जान लो कि अल्लाह बहुत बख्शने वाला हमेशा रहम फरमाने वाला है, और लड़ते रहो उनसे यहाँ तक के फितना दूर हो जाए, और लड़ो उनसे यहाँ तक के ना रहे फितना और हो जाए दीन सिर्फ अल्लाह के लिए। फिर अगर वो बात आ जाए तो सख्ती जायज़ नहीं मगर ज़ालिमों पर। हुरमत वाला महीना हुरमत वाले महीने का बदला है और सारी हुरमतों में बराबरी चाहिए, जो तुम पर ज़्यादती करे तुम उस पर ज़्यादती करो इसी कदर जितनी ज़्यादती उसने तुम पर की हो, और डरते रहा करो अल्लाह से और जान लो यकीनन अल्लाह परहेजगारों के साथ है, और ख़र्च किया करो अल्लाह की राह में और ना फेंको अपने आप को अपने हाथों तबाही में, और अच्छे काम किया करो, बेशक अल्लाह ताला मोहब्बत फरमाता है अच्छे काम करने वालों से, और पूरा करो हज और उमरा अल्लाह के लिए। फिर अगर तुम घिर जाओ तो कुर्बानी का जानवर जो आसानी से मिल जाए और ना मुझाओ अपने सर यहाँ तक के पहुँच जाए कुर्बानी का जानवर अपने ठिकाने पर। बस जो शख्स तुम में से बीमार हो या उसे कुछ तकलीफ हो सर में और वो सर मुझा ले तो फिदिया दे दे रोज़ों से या खैरात से या कुर्बानी से, और तुम अमन में हो जाओ तो जो फ़ायदा उठाना चाहे उमरे का हज के साथ तो उसे जो मैसर हो कुर्बानी दे। फिर जैसे कुर्बानी की ताकत ना हो तो 3 दिन रोज़े रखे हज के वक्त, और 7 जब तुम घर लौटाओ ये पूरे 10 रोज़े हुए। ये रियायत उसके लिए है जिसके घर वाले मस्जिद हराम के करीब ना हो, और जरा करो अल्लाह से और जान लो कि बेशक अल्लाह ताला सख्त सजा देने वाला है। सल्लल्लाहुल अलैहि वसल्लम। इस रुकू के आगाज़ में सबसे पहले तो ये बात हम आपके सामने अर्ज़ करना चाहते हैं कि यहाँ जो हज के मसाइल का और चाँद के अहकाम का बयान आ रहा है, लोगों ने चाँद के मुतालिक दरियाफ़्त किया तो अल्लाह ताला फरमाता है कि ये चाँद वक्त की निशानियाँ हैं और हज के लिए ये चाँद निशानी बनता है। ये अचानक हज का जिक्र यहाँ क्यों शुरू हो गया? बात दरअसल ये है कि कुरान मजीद शुरू होकर 23 रुकू मुकम्मल हो गए हैं आज, और सूरह फातिहा को मिलाकर तो 24 रुकू होते हैं। सूरह फातिहा को छोड़कर 24वां रुकू, उसको मिलाकर 25वां रुकू है ये। और अब तक आपने समाअत किया और जो मज़ामीन बयान हुए ज़्यादातर नमाज और ज़कात से मुतालिक रहे। नमाज का और ज़कात का ताकीदन हुक्म आया, उसके बाद होते होते जब सूरतुल बकरा का रुकू नंबर 21 हो गया, यानी सूरह फातिहा को मिलाकर जब पूरे 22 रुकू हो गए, तो अब उसके बाद 21-22 रुकू सूरह फातिहा को छोड़कर 21 रुकू उसको मिलाकर 22 रुकू जब मुकम्मल हो गए कुरान मजीद शुरू होकर, तो उसके बाद अब रोज़े का जिक्र आया जो इससे पहले की इतवार को बयान हो चुका है। यानी नमाज और ज़कात के बाद रोज़े का जिक्र आया। अब रोज़े का बयान ख़त्म हो जाने के बाद, रोज़े से मुतालिक ज़रूरी अहकाम का बयान ख़त्म होने के बाद, एक रुकन इस्लाम का और भी बाकी रहेगा हज, तो यहाँ अल्लाह ताला उसका जिक्र फरमा रहा है। गोया चारों अरकान का इस तरह जिक्र यहाँ पहुँच कर एक हद तक साबित होता है, मुकम्मल होता है, यानी एक हद तक उसका जिक्र पाया जाना साबित होता है। क्योंकि रोज़े का जिक्र हो गया तो अब हज का जिक्र लाया जा रहा है ताकि रोज़े के साथ हज का भी जिक्र हो जाए। तौहीद और रिसालत के इकरार के बाद एक मुसलमान पर जो बुनियादी 4 पाबंदियाँ शराइत हुदूद हुयूद लाजिम होते हैं,
ये चार बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज हर मुसलमान पर आयद होती हैं, वो नमाज और ज़कात और रोज़ा और हज है। लेकिन इसमें तफसील ये है कि नमाज और रोज़ा सबके लिए है और ज़कात और हज सिर्फ मालदारों के लिए है, गरीबों के लिए नहीं है। नमाज रोज़ा गरीब अमीर सबके लिए है और ज़कात और हज सिर्फ अमीरों के लिए मालदारों के लिए नहीं है। तो चूँकि अब इससे पहले अरकान में से नमाज का और ज़कात का कसरत से जिक्र आ चुका, तो अब रोज़े का फिर उसके बाद हज का जिक्र आ रहा है। और यहाँ पर एक बात और भी आपके सामने मैं अर्ज़ कर दूँ इस ज़मन में कि जहाँ भी नमाज का जिक्र कुरान मजीद में आया है, उमूमन ज़्यादातर मकामात पर, हर जगह तो नहीं मगर बेशतर मकामात पर जहाँ नमाज का जिक्र आया है तो साथ में ज़कात का जिक्र ज़रूर आया है। अक़ीमुस सलाह के साथ वातुज़ ज़कात का हुक्म मिलता है, अल-मुक़ीमीना सलाह के साथ वल-मुतूना ज़कात का जिक्र मिलता है, नमाज के साथ ज़कात का जिक्र कसरत से आया है। इसे उलमा फरमाते हैं कि तौहीद और रिसालत का इक़रार तो पहला रुकन है, उसके बाद दूसरा रुकन नमाज है और तीसरा रुकन रोज़ा नहीं बल्कि ज़कात है, क्योंकि एहतमाम के साथ, ज़्यादा एहतमाम के साथ ज़कात का जिक्र मिलता है। वैसे भी रोज़ा रखने में जिस्मानी मशक्क़त होती है और ज़कात देने में माल खर्च होता है, और आदमी जिस्मानी मशक्क़त को फिर भी एक हद तक बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन जब माल खर्च करने की बात आती है तो अच्छे अच्छों के ईमान का इम्तहान हो जाता है। तो इस वास्ते ज़कात को मुकद्दम रखा गया है। तो आप यूँ समझ सकते हैं कि इस्लाम के जो पाँच अरकान हैं वो तीन कैटेगरीज में है। पहली कैटेगरी तो तौहीद और रिसालत का इक़रार है जिससे मोमिन मोमिन बनता है। उसके बाद जो चार बचते हैं उनमें फिर दो कैटेगरीज हैं। फर्स्ट कैटेगरी में नमाज और ज़कात है, ये ज़्यादा मुश्किल है। सेकेंड कैटेगरी में रोज़ा और हज है, ये नमाज और ज़कात के मुकाबले थोड़ा आसान है। नमाज के मुकाबले में रोज़ा इसलिए आसान है कि रोज़ा साल में एक ही महीना है, जबकि नमाज साल के पूरे 12 महीने हैं, जबकि रोज़ा सिर्फ एक ही महीना है, 10% या उससे भी कम है। और ज़कात के मुकाबले में हज इसलिए आसान है कि हज ज़िंदगी में एक ही मरतबा किया जाता है, जबकि ज़कात हर साल फ़र्ज होती है। और हज करने में जाने आने का जो राह का खर्च होता है, टिकट, सवारी के टिकट वगैरह का जो खर्चा होता है, रहने खाने का, उसके अलावा तो कुछ ज़्यादा खर्चा तो नहीं होता। इसके बरखिलाफ़ ज़कात माल के तनासब से निकलती है। अगर किसी के पास करोड़ रुपये हैं तो हर साल 2.5 लाख, अगर किसी के पास 10 करोड़ हैं तो हर साल उस हिसाब से उस पर ज़कात निकलती है। तो ज़कात देना ज़्यादा मुश्किल है बमुकाबला हज के। तो इस तरह इस्लाम की कैटेगरीज़ को हम, इस्लाम के अरकान को हम तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। जो चीज़ मुसलमान को मुसलमान बनाती है उसमें तीन सबके लिए और दो मालदारों के लिए है। पहली चीज़ तो तौहीद और रिसालत का इक़रार है। दूसरे कैटेगरी में नमाज और ज़कात है, नमाज सबके लिए, ज़कात मालदारों के लिए, ये सेकेंड कैटेगरी है। और तीसरी कैटेगरी में रोज़ा और हज है, रोज़ा सबके लिए और हज मालदारों के लिए। अब जब से कुरान मजीद शुरू हुआ है सूरह अल-बकरा के साथ ही नमाज का जिक्र आया है। नमाज का जिक्र तो कसरत से आ चुका और नमाज के साथ ज़कात का भी जिक्र हो चुका, अलबत्ता रोज़े का जिक्र सवा पारे के बाद आया। अब चूँकि रोज़े का जिक्र आ चुका था तो अब हिकमत खुदावंद ये हुई कि अब रोज़े के जिक्र के साथ हज का भी बयान हो जाए, ताकि चारों अरकान की अदायगी के ताल्लुक से मुसलमानों को वाज़ेह रहनुमाई और हिदायत मिल जाए और अपने अहकाम की अहमियत का उनको पता चल सके। मुसलमान मुसलमान बनता है इन चार अरकान पर अमल करने के साथ, नमाज, रोज़ा और ज़कात और हज। नमाज और रोज़ा सबके लिए, ज़कात और हज मालदारों के लिए। इन चार अरकान में से अगर किसी एक रुकन में भी कोई कमी रह गई तो ये एक मुसलमान के लिए नहायत ही मजम्मत के काबिल बात है, और वो मुसलमान सही मानों में इताअत गुज़ार, फरमाबरदार, मुत्तकी मुसलमानों में हरगिज़ शामिल नहीं है। चुनांचे अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाता है, जहाँ हज का बयान छेड़ना था तो तमहीद के तौर पर पहले एक वाक़िए की तरफ इशारा किया गया, एक शान नज़ूल यहाँ पर पेश किया गया। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि एक मरतबा हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत बाबरकत में हज़रत सैयदना मआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला और सालिबा बिन गनम अंसारी रज़ी अल्लाह तआला हाज़िर हुए। ये दोनों सरकार के सहाबी हैं, हज़रत सैयदना मआज़ बिन जबल और सालिबा बिन गनम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आए, हाज़िर हुए, अर्ज़गुज़ार हुए, या रसूलल्लाह, चाँद के घटने और बढ़ने में क्या हिकमत है? चाँद पहले बारीक क्यों होता है, फिर बढ़ते बढ़ते खूब रोशन और कामिल और मुकम्मल क्यों होता है, फिर दोबारा क्यों घटते घटते फिर क्यों अपनी साबिक़ा हालत पर औरत कर आता है, फिर क्यों बिल्कुल बारीक हो जाता है, आखिर इसमें अल्लाह ताला की हिकमत क्या है? हमारे हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की ज़ात में गौर व फिक्र करने से मना फरमाया है, सिफात में गौर व फिक्र करने की इजाज़त दी है। सिफात में भी बिलखसूस अफ़ाल में गौर व फिक्र करने का हुक्म दिया गया है, क्योंकि अल्लाह ताला के अफ़ाल में, उसकी कुदरत में गौर व फिक्र करने से आदमी के ईमान में पुख्तगी, उसके यकीन में मजबूती आती है। चुनांचे सहाबा किराम अफ़ाल खुदाबंदी में, मज़ाहिर कुदरत में गौर व फिक्र किया करते थे, इसी ज़मन में उन्होंने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया। एक बात तो यहाँ पर यह भी है कि अगर सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो पूरी हिकमत बयान फरमा देते कि चाँद घटता क्यों है, बढ़ता क्यों है, उसका जो साइंसी इर्तिखा होता है,
उसकी जो हकीकत होती है, सरकार चाहते तो बयान फरमा सकते थे, लेकिन सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो बयान नहीं फरमाया। बाद मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए बयान नहीं फरमाया ताकि मुसलमानों को गौर और तदब्बुर की आदत पड़े, ताकि वो अपना भी दिमाग इस्तेमाल करें कि कोई शरीयत का ऐसा हुक्म तो नहीं है कि वही के इल्म के बगैर जाहिर नहीं हो सकता, या ऐसी कोई बात तो नहीं है। ये तो ऐसी बात है जो अस्बाब के दुनिया से ताल्लुक़ रखती है। मुसलमानों को चाहिए कि खुद भी अपना दिमाग इस्तेमाल करें। ये हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेश नज़र था। आप इसकी मिसाल इस तरह समझ सकते हैं कि एक मैथमेटिक्स का टीचर जब अपने स्टूडेंट को सबक पढ़ाता है तो पूरे मसले खुद हल करके नहीं देता, बल्कि बाद मसले खुद अपने शागिर्द से हल करवाता है। ये ऐसा इसलिए कराता है ताकि शागिर्द को भी सही फिक्र हासिल हो और वो उसको भी फल में महारत पैदा हो। फिर अगर वो शागिर्द सही नतीजे पर पहुँचता है तो उसको शाबाश दी जाती है। इस तरह उस शागिर्द को उस्ताद अपने रंग में रंगता है। तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर तमाम तफसीलात बयान नहीं फरमाई है तो उसकी वजह यह है कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं कि सरकार की उम्मत भी अपने दिमाग को इस्तेमाल करने के काबिल बने। इंसान का दिमाग जिस हद तक इस्तेमाल होता है उसमें मजीद परफेक्शन पैदा होता है, और अगर इस्तेमाल ना किया जाए तो जैसे का वैसा रह जाता है और अल्लाह ताला की एक अजीम अतिया से इंसान महरूम होता है। बस इतनी ही बात है, इतनी सी बात पर बदअकीदों ने एक हवा का पहाड़ बना दिया कि देखो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद हकीक़ कौनिया का इल्म नहीं था। आपको तो ये मालूम कि हलाल क्या है, हराम क्या है, फ़र्ज़ क्या है, वाजिब क्या है, जायज़ क्या है, नाजायज़ क्या है। आखिरत की उम्र से आप बाखबर हैं, दुनिया के मामले में चांद वगैरह की मंजिलों के बारे में आपको अगर पता होता तो आप अपने सहाबा के सामने क्यों बयान ना फरमा देते। नऊज़ुबिल्लाह, बिल्कुल लघु एतराज़, बिल्कुल बेहुदा एतराज़। इससे तो ये साबित होता है कि नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक नबी को उतना भी इल्म नहीं है जितना एक मैट्रिक के तालिबे इल्म को, जितना इंटरमीडिएट के तालिबे इल्म को इल्म होता है नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। फिर नबी नबी क्यों रहा, उम्मती उम्मती क्यों रहा? अगर एक मैट्रिक के दर्जे के तालिबे इल्म का इल्म भी अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए साबित नहीं हुआ तो फिर नबी नबी क्यों है, उम्मती उम्मती क्यों है, नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक? सरकार ने बयान नहीं फरमाया तो उसमें हिकमत है ताकि मुसलमानों को अपना दिमाग इस्तेमाल करने की आदत पड़े। सवाल ये था कि चांद की हकायक क्या है, तो बजाय इसके कि चांद बढ़ता कैसे है, घटता कैसे है, ये बताने के बजाय उसके फ़ायदे क्या है वो बयान किए जा रहे हैं। यानी इन हकायक में तो तुमको गौर करना चाहिए, पहले से हमने तुमको अकल दे रखी है, अपनी अकल को इस्तेमाल में लाओ इन कामों के लिए। वो तो हम बयान नहीं करेंगे, अलबत्ता इसका जो फ़ायदा है वो अलबत्ता हम बयान कर देते हैं। सवाल हुआ घटता बढ़ता क्यों है हकीकत के ताल्लुक से, तो बयान हो रहा है उसका फ़ायदा। सवाल एक है, जवाब एक है बज़ाहिर, लेकिन उसमें मुनासिबत है। तो हज़रत सैयदना माब बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला ने सैयदना सालिबा बिन गनम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चाँद के मुतालिक दरियाफ़ किया कि सरकार ये चाँद बढ़ता घटता क्यों है। तो सरकार ने उनको सवाल करने से मना नहीं फरमाया। इससे इस बात का पता चलता है कि मुसलमानों को चाहिए कि साइंसी तरक्की भी हासिल करें और साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में भी आगे आएँ। आपको मालूम होना चाहिए इस्लाम एक ऐसा मज़हब है कि जो बहुत ही वसी नज़र रखता है, बहुत ही ब्रॉड कैनवस रखता है। जिस तरह मुसलमानों में एक हाफिज़ का पाया जाना फ़र्ज़ किफ़ाया है, एक आलिम का पाया जाना फ़र्ज़ किफ़ाया है, उसी तरह एक सोसाइटी में एक डॉक्टर का पाया जाना, एक साइंसदान का पाया जाना भी फ़र्ज़ किफ़ाया है। क्योंकि इमाम अपना काम करता है, हाफिज़ अपना काम करता है, काज़ी और मुफ्ती अपना काम करता है, तो वहीं डॉक्टर अपना काम, इंजीनियर अपना काम करता है। अगर सबके सब आलिम ही बन जाए और पूरे बीमार हो जाए और डॉक्टर ही ना हो तो बताइए कि एक आलिम दूसरे आलिम को क्या दवा खिला सकता है। तो जहाँ एक आलिम का पाया जाना ज़रूरी है, वहाँ एक डॉक्टर का पाया जाना भी ज़रूरी है। इल्म दीन हासिल करके, दीन के तमाम मसाइल का इल्म हासिल करके आलिम और मुफ्ती बन जाना ये फ़र्ज़ किफ़ाया है। यानी चंद मुसलमानों को ज़रूर इस तरह तैयार रहना चाहिए ताकि दीनी मसाइल में रहनुमाई कर सकें। उसके साथ डॉक्टरों का, इंजीनियरों का, टेक्नीशियंस का, साइंटिस्ट्स का, मैथमेटिशियंस का, यानी सोसाइटी में जितने किस्म के जितने तबके पाए जाते हैं उन तमाम तबकों में मुसलमानों की नुमाइंदगी का पाया जाना ज़रूरी है। तो बहरहाल हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नकीर नहीं फरमाई। ऐसा सवाल क्यों कर रहे हो कि जिसका दीन से आखिरत से कोई ताल्लुक ही नहीं है? जाओ मस्जिद में बैठो, तस्बीह पढ़ो, सुभानअल्लाह व बिहम्दिही, सुभानअल्लाह अलअज़ीम, इतनी देर में तो दो रकअत नफिल नमाज तुम पढ़ सकते हो, ये सवाल क्यों कर रहे हो? हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा नहीं बयान फरमाया। नमाज का वक्त हो तो नमाज पढ़ना चाहिए, और जब कायनात के हकायक को जानने का वक्त आए तो कायनात के हकायक को जानना चाहिए। अगर कोई आदमी बीमार होता है तो उसकी बीमारी को नमाज पढ़कर दूर नहीं किया जाता, बल्कि दवा खिलाकर दूर किया जाता है। जहाँ नमाज पढ़ना ज़रूरी है वहाँ दवा खिलाना भी ज़रूरी है। दवा करना भी सुन्नत है, दुआ करना भी सुन्नत है। हमारे बाद लोग क्या करते हैं कि अमलियात पर, तावीज़ात पर ऐसा डिपेंड होते हैं कि दवा ही नहीं खाते और समझते हैं कि अल्लाह के नाम में जब पूरी शिफा है तो फिर हमको दवा खाने की ज़रूरत ही क्या है। ये बिल्कुल गलत बात है। दवा खाकर तावीज़ों का इनकार करना ये लाजमी नहीं है, बदअसीदगी है, अल्लाह ताला पर भरोसा नहीं होने के बराबर है। कि अस्बाब पर भरोसा है, मुसर्रुल अस्बाब पर भरोसा नहीं।
दवा खाना और तावीज को बेहकीकत समझना ये ईमान के कच्चेपन की अलामत है, लेकिन तावीज इस्तेमाल करना और दवा को इस्तेमाल के काबिल नहीं समझना ये भी एक आम आदमी के लिए इसकी भी इजाज़त नहीं दी जा सकती। दवा करना भी सुन्नत है, दुआ करना भी सुन्नत है। जब दोनों चीज़ें जमा होते हैं तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की तकमील होती है। तो बहरहाल एक मुसलमान को चाहिए कि साइंस का इल्म भी ज़रूर हासिल करे और हकाइक़ कौनिया यानी कायनात में जो अशियाँ हैं उनके जो हकाइक़ हैं उनका इल्म एक मुसलमान को ज़रूर हासिल करना चाहिए। ख़ास तौर पर जिन शोबों में महारत ज़रूरी है उन शोबों में तो महारत ज़रूर हासिल करना चाहिए। तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यहाँ सवाल हुआ कि चाँद की हकीकत क्या है, तो बजाय इसके कि चाँद की हकीकत सरकार बयान फरमाते उसको सहाबा पर छोड़ दिया, यानी हिकमत ये थी कि तुम दरियाफ़त करो तो तुम अपने तौर पर भी दरियाफ़त कर सकते हो, तुमको आखिर दिमाग क्यों दिया गया, अगर पूरे निवाले बनाकर हम ही तुमको खिला दें तो फिर तुम्हारा दिमाग कब इस्तेमाल में आएगा, उसको तुम गौर कर लो। अलबत्ता जब तुमने एक सवाल किया है, एक मुफीद मतलब सवाल किया है, तो चलो हम तुम्हारे सामने उसके फ़ायदे बयान कर देते हैं। सरकार से सवाल हुआ तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में आयत नाज़िल फरमाई, हज़रत सैयदना मुआज़ बिन जबल और सालिबा बिन अनम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा के सवाल के जवाब में आयत नाज़िल हुई। अल्लाह ताला फरमाता है मेरे प्यारे हबीब मुस्तफ़ा, लोग आकर आपसे दरियाफ़त करते हैं चाँदों के ताल्लुक से कि क्यों कर घटते हैं क्यों कर बढ़ते हैं, तो कैसे घटते हैं क्यों बढ़ते हैं ये तो हम बयान नहीं करेंगे, बस इसका फ़ायदा सुन लीजिए, उनसे कह दीजिए कि वक्त की अलामतें हैं। चाँद के घटने और बढ़ने में फ़ायदा ये है उसका कि इससे लोगों को हिसाब किताब रखने में मदद मिलती है, और ये एक ऐसी खुली जंत्री और ऐसा ओपन कैलेंडर है कि पढ़ा लिखा बेपढ़ा लिखा हर कोई इस कैलेंडर को देख सकता है। इस कैलेंडर के लिए ना किसी कागज़ की ज़रूरत है ना किसी सेलफोन की। इस कैलेंडर को हासिल करने के लिए ना कोई कीमत अदा करना पड़ता है ना कहीं दुकान को जाना पड़ता है। ये साल के 12 महीने आसमान के दफ्तर पर एक कैलेंडर खुला रहता है, सर उठाकर देख लो, चांद अगर बारीक है तो समझना कि महीना शुरू हुआ है, जब वो बढ़कर मुकम्मल हो जाए तो समझना कि आधा महीना गुजर चुका है, फिर दोबारा वो बारीक होकर गायब हो जाए तो समझ लो कि एक महीना मुकम्मल हो गया। तो ये जो चांद के बढ़ने और घटने में अल्लाह ताला की हिकमत है तो फ़ायदा ऐलान हो रहा है कि इसमें लोगों के लिए वक्त की अलामतें हैं। दुनिया के और दीन के हज़ारों काम इससे वाबस्ता है, क्योंकि अल्लाह ताला की सुन्नत यह है कि हर काम के लिए उसने वक्त रखा है और बग़ैर वक्त के काम नहीं होता, हर काम के लिए एक वक्त है, उस वक्त से कम में काम नहीं हो सकता और जितने वक्त में होना है उतने वक्त में काम हो जाता है, उससे बढ़कर भी वक्त नहीं लगता, हर काम के लिए वक्त मुकर्रर है। पूरी कायनात के निज़ाम को अल्लाह ताला वक्त के साथ मरबूत किया है। तो चांद के बढ़ने और घटने में फ़ायदा यह होता है कि लोगों को महीनों के बदलने का इल्म होता है और दीन के दुनिया के हज़ारों काम उससे वाबस्ता होते हैं। इससे पता चलता है कि एक महीना हो गया मुलाज़िमीन को उनकी तनख्वाह मिलती है, इससे पता चलता है कि एक महीना हो गया तो इससे हमल की मुद्दत दूध पिलाने की मुद्दत साबित होती है, औरतों की पाकी नापाकी के मसाइल साबित होते हैं, इससे इद्दत के मसाइल साबित होते हैं, और उसके साथ साथ दुनिया और आखिरत के हज़ारों काम इससे वाबस्ता होते हैं। रमज़ान के महीने के शुरू होने ख़त्म होने का पता चलता है, ईद के आने का इल्म होता है, हज की तारीखों का पता चलता है, और इस तरह दुनिया और आखिरत के हज़ारों काम इससे वाबस्ता होते हैं। तो चाँद के बढ़ने और घटने में वक्त की अलामतें हैं, और साथ ही साथ हज के लिए भी वक्त मुकर्रर होता है चाँद के ज़रिए से, क्योंकि जब दुल्हज्जा का चांद नज़र आ गया तो पता चलता है कि अब हज का महीना शुरू हो चुका है, अब 8 दिन बाकी रह गए हज शुरू होने के लिए, एक हफ़्ता बाकी रह गया है, 8 तारीख से हज शुरू होने वाला है, तो इसमें हज का भी पता चलता है, हज के ज़माने का पता चलता है। उसके बाद अल्लाह ताला फरमाता है कि कोई नेकी अब इस तरह चांद के बारे में सवाल हो तो दरमियान में हज का जिक्र निकल जाए, क्योंकि हज का जिक्र करना था और नमाज का रोजे का ज़कात का जिक्र हो गया था, बात चांद की निकली तो हज का जिक्र छेड़ दिया। और उसके बाद इरशाद होता है कि ये कोई नेकी नहीं कि तुम दाखिल हो घरों में उनके पिछवाड़े से, नेकी तो ये है कि इंसान तक़वा इख्तियार करे। दौर जाहिलियत में अरबों में दस्तूर था कि जब वो हज या उमरे की नीयत से एहराम बांध लेते तो फिर घरों में दाखिल नहीं होते थे, हालांकि ऐसा कोई हुक्म नहीं है, अपने तौर पर उन्होंने एक तरीका गढ़कर मुकर्रर कर लिया था कि एहराम बांधने के बाद घर में नहीं रहते थे, और अगर किसी ज़रूरी काम से अगर घर में जाने की नौबत आ जाती, नहीं जाना चाहते थे, अगर ज़रूरत पेश आ जाती, गए बगैर चारे करना होता ज़रूरी होता, तो ऐसे मौके पर क्या करते, दरवाज़ों से जाने के बजाय दीवारें फड़ा कर घरों में दाखिल होते, आंगनों में से कूद कर सतहों पर से या दीवारों में सुराख करके दरवाजे में से जाने की बजाय दूसरे डायरेक्शन में से, जहाँ दरवाज़ा नहीं होता दीवार में सुराख करके, या पुराने ज़माने में आंगन होता था तो दीवारों पर से छतों पर चढ़ कर दीवार फड़ा कर घरों में दाखिल होते थे, और उसको बहुत बड़ी नेकी और बहुत ही परहेजगारी की बात समझते थे। तो यहाँ उसकी नकीब फरमाई जा रही है, बताया जा रहा है कि ये कोई नेकी नहीं कि तुम दाखिल हो घरों में इनके पिछवाड़े से, यानी अब ये तरीका बदल देना चाहिए, अब तक जहालत थी पैगंबरों की तालीमात से तुमको वाकिफियत ना थी, अब नबी बरहक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें जलवा फरमा है, अब ऐसे जाहिलियत के तरीकों से तुमको कोई सरोकार नहीं होना चाहिए, एहराम बांधने के बाद घरों में जा सकते हो, और ये कौन सी अकलमंदी तुक की बात है, दरवाजे से नहीं जा सकते हो पीछे से जा सकते हैं, चलो ये नहीं बोलते कि जा नहीं सकते, कहते ये हैं कि दरवाजे से नहीं जा सकते पीछे से जा सकते हैं, घर तो घर ही है, चाहे सामने से आओ या पीछे से जाओ।
सात चारने भी वही है, दो आठ आने भी वही है, बात तो वही है। घरों में जब जाना पीछे से मुनासिब है, जब जाना जायज है तो दरवाजे से जाना क्यों नाजायज हो गया? बिल्कुल बेकार किस्म की बात है, लहू और खुराफात में से है ये बात, इसकी कोई हकीकत नहीं है। कोई नेकी नहीं कि तुम दाखिल हो घरों में उनके पिछवाड़े से, नेकी तो ये है कि इंसान तकवा अख्तियार करे। दरवाजों में से आना है, दीवार फना कर दीवारों में सुराख करके दाखिल होना, इससे तकवा वाबस्ता नहीं, तकवा इससे वाबस्ता है कि आदमी नेकी और परहेजगारी पैदा करे अपने आप में। इससे साबित होता है कि एहराम की हालत में घरों में आना जाना बिल्कुल जायज़ है। पुराने ज़माने में तो ये मसला हरम शरीफ के करीब रहने वालों के लिए था, लेकिन मौजूदा ज़माने में चूँकि हवाई जहाज़ के जरिए सफ़र हो रहा है, मीखात कब आई कब गई पता भी नहीं चलता कि मीखात कहाँ गुजरी, तो लोग एयरपोर्ट ही से या प्लेन में बैठने के साथ ही एहराम मान लेते हैं या अपने घरों से भी एहराम मान रहे हैं। तो एहराम मानकर घरों में दाखिल होने में कोई खबात नहीं है, इसकी बिल्कुल इजाज़त है। तकवा और परहेजगारी इंसान अख्तियार करे, कमाल की बात तो ये है। उसके बाद इरशाद होता है कि आया करो घरों में उनके दरवाजों से। हमेशा एक बात याद रखना कि जब भी घरों में आने की ज़रूरत पेश आए तो दरवाज़ों में से आना, चाहे एहराम में हो कि ना हो, दरवाज़ों में से ही घरों में दाखिल होना चाहिए। और डरते रहो अल्लाह ताला से इस उम्मीद पर कि कामयाब हो जाओ। तो दौर जाहिलियत की एक लहू जाहिलाना खुराफा पर मुश्तमिल एक रस्म की नफ़ी करने के बाद अब यहाँ चंद ज़रूरी अहकाम इस्लाम के नज़रिए जंग के ताल्लुक से पेश हो रहे हैं। आप सोचते होंगे कि हज की बात करते करते बीच में जंग की बात कैसे पैदा होगी? बात असल यह है कि आयत उस वक्त नाज़िल हुई जब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमरा करने के लिए उमरतुल क़ज़ा करने के लिए तशरीफ़ ले जा रहे थे। सीरत के मशहूर वाक़ियात हैं, तफ़सीर में तो हम इस वक्त नहीं जा सकते, एक घंटे में उर्दू का दस मुकम्मल बयान करना है। तफ़सीर में गए बगैर एक एवरेज नॉलेज रखने वाला मुसलमान भी जानता है कि सन 6 हिजरी में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमरे का इरादा फरमाया था, हुदैबिया के मुकाम तक तशरीफ़ ले गए थे 1400 सहाबा के साथ, 300 सहाबा के साथ, 1600 सहाबा के साथ, 1400 सहाबा के साथ। और वहाँ जाने के बाद हालत ये हुई कि सरकार पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे नहीं बढ़ सके क्योंकि मक्के के लोग जंग करना चाहते थे और सरकार नहीं चाहते थे कि जंग हो। तो हुदैबिया के मुकाम पर सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह फरमाई, वापस मदीने मुनव्वरा में तशरीफ़ ले आए। वो बड़े तफसीली वाक़ियात सीरत में मिलते हैं, वो सीरत की टॉपिक से रिलेटेड हालत वाक़ियात हैं। टू दी पॉइंट जो रिलेटेड बात यहाँ पर है वो ये है कि उस मौके पर मुसलमानों में और काफिरों में इस बात पर समझौता हुआ था, इस बात पर कॉम्प्रोमाइज़ हुआ था कि इस साल हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रे के लिए तशरीफ़ ना लाए बल्कि पूरे एक साल के बाद तशरीफ़ लाए। ज़ुल्हिज्जा का महीना और सन 6 हिजरी में ये कॉम्प्रोमाइज़ सुलह हुई थी, अग्रीमेंट हुआ था, एक साल के बाद आप तशरीफ़ लाए। तो सरकार पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि जंग को सख्त नापसंद फरमाते थे और हत्तल इमकान जंग को रोकने की कोशिश फरमाते थे, तो एक साल के बाद जब मौका मिल रहा था तो खून बहाने की इसमें ज़रूरत क्या है, जब एक साल के बाद उम्रा हो सकता है तो फिर जंग क्यों की जाए? हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह फरमाई, इसमें हज़ारों हिकमतें हैं। अल्लाह ताला की सूरह फतह नाज़िल हुआ उस वक्त, वो दर हकीकत बज़ाहिर ऐसा मालूम हो रहा था कि मुसलमान दबकर सुलह कर रहे हैं, दबकर सुलह नहीं थी, फतह मक्का की तमीज थी। आगे चल के लोगों को मालूम हुआ, उसके दो साल के बाद मक्का फतह हो गया, रमज़ान मुबारक के महीने में सरकार पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह नबूवत वहाँ तक देख रही थी, दूसरे लोग देख समझ नहीं सके उस वक्त, पर सरकार पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की निगाह नबूवत वहाँ तक देख रही थी। वो दिखने में ऐसा मालूम हो रहा था कि मुसलमान दब रहे हैं, दब नहीं रहे थे, वो एक बहुत बड़ी फतह का वो रोशन बाप था, उसका आगाज़ था, एक संग मिल था। बहरहाल सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ ले गए, ये तो सीरत के वाक़ियात हैं, एक सीरत कामिल रखने वाला भी जानता है। इसका आगाज़ कैसे हुआ? सरकार पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़्वाब पड़ा, सरकार ने ख़्वाब में देखा कि आप उम्रे के लिए तशरीफ़ ले गए। ख़्वाब की तामील में, चूँकि पैगंबरों का ख़्वाब वही होता है, हम कोई ख़्वाब अगर देखते हैं तो कभी सही होता है कभी गलत होता है, मगर नबी जब ख़्वाब देखते हैं तो वो हुक्म खुदावंदी होता है, वही रब्बानी होता है। तो सरकार पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़्वाब की तामील में तशरीफ़ ले गए थे, लेकिन ऐसे हालत पेश आए कि एक साल के बाद आप आए तो हम जंग नहीं लड़ेंगे, काफिरों ने कहा, तो सरकार पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग को टराने के लिए वापस तशरीफ़ ले गए। अब उसके बाद पूरे एक साल के बाद ज़ुल्हिज्जा के महीने में सन 7 हिजरी में, जो अग्रीमेंट था अग्रीमेंट के मुताबिक हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सन 7 हिजरी में ज़ुल्हिज्जा के महीने में 1400 सहाबा के साथ तशरीफ़ ले गए। ये पहला मौका था कि सरकार पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हिजरत के बाद से, यानी मक्के से मदीने को आने के बाद करीब करीब पूरे 7 साल, 6.5 साल के बाद हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबतुल्लाह शरीफ की ज़ियारत की थी, हरम मक्का में तशरीफ़ ले गए थे। तो उस मौके पर सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा 1400 सहाबा के साथ उमरा फरमाया, उसको उमरतुल क़ज़ा कहते हैं। उमरतुल क़ज़ा इसलिए कहते हैं कि एक साल पहले एहराम मानकर जंग से बचने के लिए एहराम खोलकर उम्रे के बाहर निकल गए थे, तो एक साल के बाद नया उम्रा उसकी ख़ज़ा थी, इस वक्त उसका नाम ही उमरतुल क़ज़ा है। तो ज़ुल्हिज्जा सन 7 हिजरी में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमरतुल क़ज़ा फरमाया। अभी इस पस मंज़र में इन आयतों को आप देखिए, इन आयतों की तफ़सीर समझ में आएगी। जब सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुल्हिज्जा सन 7 हिजरी में उमरतुल क़ज़ा करने के लिए अपने पूरे 1400 सहाबा के साथ
तशरीफ ले गए तो एक मुआहदा उसमें ये भी था कि आप एक साल के बाद आए लेकिन तीन दिन से बढ़कर मक्के में ना रुके और आपके साथ सिवाय तलवार के कोई हथियार ना हो और तलवार भी मैदान में रहे। ऐसी कड़ी शर्तें, ऐसी बेतुकी शर्तें लगाई गई थी कि उस जमाने के उन हालात के लिहाज से बाहर नामनासिब थे। तो बहरहाल हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम शराइत का लिहाज रखा, बराबर एक साल के बाद तशरीफ ले गए और प्रोग्राम ऐसा बनाया गया कि तीन ही दिन मक्के में से बढ़कर ना रहे और अहद मुकम्मल करें, क्योंकि सरकार पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अमीन और सादिक अहद है, जब कोई अहद करते हैं तो उसको पूरा फरमाते हैं और अग्रीमेंट के मुताबिक, कॉम्प्रोमाइज के मुताबिक, अहदनामे के मुताबिक हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके सहाबा ने सिर्फ तलवार ही साथ रखी और वो भी तलवार भी मैदान में थी, इस तरह तशरीफ ले गए। अब मुश्किल ये थी कि ये काफिर अपने अहद पर कायम नहीं रहते थे, सरकार तो अहद पर कायम रहे, पूरा वादा मुकम्मल फरमाया, लेकिन इनसे मुश्किल ये थी कि कई मरतबा इनकी बदहदी साबित हो चुकी थी और मुसलमानों की बढ़ती हुई ताकत की वजह से इनके मुश्तरक जज्बात उभर कर सामने आने लगे थे। आधी रात को ये कुछ भी कर सकते थे, उनके हालात और उनके अंदाज ये बता रहे थे कि कुछ भी कर सकते हैं। तो मुसलमानों के दिल में एक शक ये पैदा हुआ कि हम तो वादे की पूरी पासदारी कर रहे हैं और सिर्फ सिवाय तलवार के कुछ नहीं ले जा रहे हैं, वो भी मान में सब सही है, और ये महीना जो है ज़ुल्क़ादा का महीना है और ज़ुल्क़ादा के महीने में हज करने को अरब के लोग नाजायज समझते थे, साल भर लड़ाई होती थी मगर चार महीनों में हज नहीं करते थे, एक तो मुहर्रम के महीने में उसकी हुरमत की वजह से, फिर चार महीनों, एक तो रजब के महीने में उसकी हुरमत की वजह से रजब का महीना, उसके बाद नईम से चार महीनों में, तीन महीनों में हज नहीं करते, ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हज्जा और मुहर्रम, यानी हज का महीना उससे एक महीना पहले, उसका एक महीना बाद, क्योंकि हाजियों के काफिले आते जाते रहते हैं इस वास्ते, एक महीना हज का उससे पहले का उसके बाद का, ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हज्जा, मुहर्रम, तीन नईम से और एक महीना रजब का महीना उसकी हुरमत की वजह से, इन चार महीनों में कैसी से कैसी लड़ाई क्यों ना हो, दौर जाहिलियत में सरहद पड़ जाती थी और जंग नहीं लड़ते थे, इन महीनों को हुरमत के महीने समझते थे, इस्लाम आने के बाद ये हुक्म मनसूख हो गया, अब ऐसा कोई हुक्म नहीं, अब अगर जिहाद की नौबत आ जाए मुसलमानों को तो रजब में भी, ज़ुल्क़ादा में भी, ज़ुल्हज्जा में भी, मुहर्रम में भी, किसी भी महीने में जिहाद हो सकता है। पहले की बात है, मनसूख होने से पहले ये तरीका था, दौर जाहिलियत में अरबों का तरीका था, शुरू ज़माने में इस्लाम में भी हुक्म बाकी रखा गया, अब बाद में मनसूख है, अब ऐसा कोई हुक्म नहीं है, अब किसी भी महीने में साल के 12 महीने में जिहाद हो सकता है, अभी हुक्म बाकी नहीं रहा, ये पहले की बात है। तो इन चार महीनों में जंग लड़ने को वो लोग नामुनासिब समझते थे, तीन महीने तो हाजियों के एहतराम में, हज का एक महीना उससे एक महीना पहले एक बात और एक रजब का महीना, तो इत्तेफाक से हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमरतुल खदा का जब इरादा फरमाया था तो अग्रीमेंट के मुताबिक जो महीना आ रहा था वो ज़ुल्क़ादा का महीना था, उस महीने में जंग लड़ने को अरब के लोग जायज़ नहीं समझते थे। तो एक तरफ से अमन तो था कि ज़ुल्क़ादा का महीना है तो दस्तूर के मुताबिक तो जंग नहीं लड़ना चाहिए, मुल्क का दस्तूर है कि इस महीने में जंग तो नहीं होती, मगर फिर भी इस्लाम की बढ़ती हुई ताकत को देखकर ये लोग जिस अंदाज में अपने जज्बात को भड़का रहे थे और जिस अंदाज में इनकी छुपी हुई नफरतें जाहिर हो रही थी उससे मुसलमानों को डर था कि शायद ये लोग ज़ुल्क़ादा के महीने की हुरमत का भी ख्याल शायद नहीं रखेंगे, अगर ये नहीं रखे तो हमारा क्या होगा, हम नंबर एक एहराम में, एहराम में जंग नहीं कर सकते, नंबर दो हरम शरीफ में जा रहे हैं, हरम में जंग नहीं हो सकती, नंबर तीन ज़ुल्क़ादा का महीना है, ज़ुल्क़ादा के महीने में जंग नाजायज़ थी, जब उस वक्त की बात है वो भी नाजायज़ थी, एहराम की हालत, हरम शरीफ का मुकाम और ज़ुल्क़ादा का महीना, टाइम अकॉर्डिंग टू प्लेस अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, जमान के लिहाज से, मकान के लिहाज से, जमाना ज़ुल्क़ादा का, मकान हरम शरीफ, तो जमान के लिहाज से, मकान के लिहाज से, हालात के लिहाज से हर तरह हम तलवार उठाने के काबिल नहीं है, ऐसे मौके पर अगर दुश्मन ने हमारा हम पर हमला कर दिया हमारा क्या होगा, ये अंदेशा मुसलमानों के दिल में पैदा हुआ, अंदेशा पैदा होना फितरी बात है, अगर वो लोग तलवार उठा रहे तो क्या करते हैं, हराम में तलवार नहीं उठाना, ज़ुल्क़ादा में लड़ना नहीं, जब था उनको एहराम में, एहराम में जिहाद नहीं, जंग नहीं करना, तो क्या करना, क्या अपने आप को हलाकत में डाल देना, क्या करना, तो ये ख्याल जब सहाबा इकराम के दिलों में पैदा होने लगा और ये अंदेशा बिल्कुल सही भी था, तो उस मौके पर अल्लाह ताला ने आयत नाज़िल फरमाई, ये है हिकमत हज का बयान करते करते दरमियान में जिहाद का बयान लाने की, उस सिचुएशन के मुताबिक उमरतुल खज़ा के मौके पर ये आयत नाज़िल है, चुनाचे अल्लाह सुब्हानहू ताला इजाज़त दे रहा है यहाँ पर मुसलमानों को कि अगर इन काफिरों ने ज़ुल्क़ादा के महीने में तुम पर अटैक कर दिया तो तुमको इजाज़त है कि तुम भी ज़ुल्क़ादा के महीने में जंग लड़ सकते हो, इजाज़त नहीं तो क्या करेंगे, क्या जान गुमा देंगे, आगे चल रहे तो हुक्म ही मनसूख हो गया, अभी जिक्र कर रहा मैं आपके सामने, अब तो हुक्म ही नहीं है, उस वक्त था हुक्म, तो उस वक्त के हुक्म के लिहाज से इजाज़त दी जा रही है कि ज़ुल्क़ादा के महीने की हुरमत का तुमको लिहाज रखना चाहिए, जबकि हुक्म में होता है, मगर इन काफिरों ने अगर तुम पर अटैक कर दिया तो हम परवरदिगार होकर तुमको इजाज़त दे रहे हैं, तुम काबे का एहतराम करो, हम रब्बे काबा तुमको इजाज़त देते हैं कि तुम ईंट का जवाब पत्थर से दो, क्या करेंगे, वरना खतरे तो नहीं हो सकते, अपनी जान गवा तो नहीं सकते,
और यहाँ पर आम लोगों के मानने की बात नहीं थी कि चलो गए चल लोग अल्लाह के नाम शहीद हो गए, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके दरमियान जलवा फरमा दें। अभी दीन की तकमील का काम बाकी था, सैकड़ों हजारों अहकाम अभी नाजिल होने वाले थे, कई आयतें कई सूरतें अभी नाजिल होना था, दीन को तकमील पाना था, तो कैसे हो सकता था कि उनके रहम करम पर छोड़ दिया जाता। तो इजाज़त दी गई कि ज़ुल्क़ादा के महीने में अगर हुरमत वाले महीने में तुम पर हमला करे तो हम अपनी तरफ से तुमको स्पेशल इजाज़त देते हैं, यानी एक्सेप्शनल केस है ये कि तुमको इजाज़त है कि तुम उनके हमले का जवाब दे सकते हो, पहली बात। और दूसरी बात यह है कि हरम शरीफ में हथियार उठाना जायज़ नहीं, तलवार चलाना जायज़ नहीं है, लेकिन इन बदअहदों से इस बात की उम्मीद नहीं थी कि उसका भी ख्याल रखेंगे, बल्कि पूरा अंदेशा था कि शायद हरम ही में तलवार उठा देंगे, यही मौका अच्छा है, मुसलमानों को सफ़े हस्ती से मिटा दो। अगर हरम शरीफ में उन्होंने तलवार उठा दिया, अगर उन्होंने हमला कर दिया तो क्या करें, तो अल्लाह ताला आगे चलकर इजाज़त दे रहा है, आप सुनेंगे तर्जुमे में, रब्बुल इज्जत इरशाद फरमा रहा है कि हरम शरीफ में तलवार उठाना बिल्कुल जायज़ नहीं है, लेकिन इस सिचुएशन में जबकि मेरे हबीब तुम्हारे दरमियान जलवा फरमा है, अभी दीन की तकमील का काम बाकी है, ये बदबख्त अगर अपने अहद पर खाइम नहीं रहे और इन्होंने अगर तलवार उठाई, सही है कि हरम में तलवार नहीं उठाना चाहिए, लेकिन हम रब्बे हरम रब्बे काबा इस वक्त तुमको इजाज़त दे रहे हैं कि अगर वो तलवार उठाएं तो तुम खामोश ना बैठना, ऐन हरम शरीफ के हुदूद में तुमको तलवार उठा देने की इजाज़त है, इजाज़त दी जा रही है। यहाँ पर ये इस वास्ते है कि फितना तो खतल से भी बढ़कर है, चुनाचे इस किस्म के मौलाना यहाँ बयान हो रहे हैं, इरशाद होता है। अब आप बोलेंगे क्या हमेशा के लिए इजाज़त है, तो हमेशा के लिए नहीं, उस वक्त को इजाज़त दी गई पूरे जिहाद का पूरा नजरिया पूरा फलसफा बयान हुआ है, मौजूदा है कुरान मजीद का, जिसको देखकर अरब के काफिर मुसलमान होते थे। قاتلوا في سبيل الله اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ لڑو اللہ کی راہ میں، یہ لڑائی کئی کے لیے ہو، قاتلوا في سبيل الله یہ لڑائی کئی کے لیے ہو، اپنی شان بتانے کے لیے، اپنی سلطنت کے حدود کو پھیلانے کے لیے، اپنی طاقت اپنے پاور کو مضبوط کرنے کے لیے، اپنی بات منوانے کے لیے، اپنی ضد پوری کرنے کے لیے، اپنے خاندانی نسلی تعصبات کو اس کی برتری کو نسلی برتری کو ثابت کرنے کے لیے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، اس کے لیے مسلمان کو لڑنے کی اجازت نہیں ہے۔ اگر کوئی مسلمان اپنی ضد پوری کرنے کے لیے لڑتا ہے تو شیطانی لڑائی ہے، اگر اس لڑائی میں مارا جائے تو جہنمی ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا القاتل والمقتول کلاهما فی النار، مارنے والا مرنے والا دونوں جہنم میں ہے۔ تو صحابہ عبد اللہ یا رسول اللہ، مارنے والا جہنم میں ہے تو بات سیدھی سیدھی ہے کہ اس نے جان لی، اس وقت سے جہنم میں پہنچا، مرنے والا بیچارہ جہنم میں کیسے پہنچ گیا؟ القاتل والمقتول کلاهما فی النار، یہ نفسانی جو جھگڑے ہوتے ہیں شیطانی خباستوں کی بنیاد پر جو لڑائی ہوتی ہے اس کے بارے میں سرکار فرماتے ہیں مرنے والا دونوں جہنم میں ہے۔ تو صحابہ اگر یا رسول اللہ مرنے والا تو جہنم میں ہے، بات سمجھ میں آتی ہے، خاطر ہے جان لیا اس وقت سے جہنم میں گیا، مرنے والا کیسا جہنم میں گیا؟ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرنے والا اپنی نیت کی وجہ سے جہنم میں گیا، اگر اس کو موقع ملتا تو انہیں اس کو مار دینے والا تھا، وہ اتفاق سے اس کو موقع مل گیا، اس وقت سے یہ مر گیا، اگر اس کو موقع ملتا تو انہیں اس کو مار دیتا تھا، نیت تو اس کی بھی خطر کرنے کی تھی، اس واسطے دونوں جہنم میں گئے۔ تو اس طرح کی نفسانی ہٹ دھرمیوں کی بنیاد پر جنگ کرنے کی اسلام میں اجازت نہیں ہے۔ اپنے ملک کو پھیلانے کے لیے جیسا کہ آج کل دنیا بھر میں ہو رہا ہے، آج انسان یہ کہتا ہے کہ سویلائزیشن کی معراج کو پہنچا ہوا ہے، لیکن آپ اگر حالات کا مطالعہ کریں گے تو ایسی درندگی انسانیت کی تاریخ میں کبھی نہیں تھی، ایسا وحشی درندہ انسان بنا ہوا ہے کہ وحشی قوموں کی تاریخوں میں بھی آپ کو ایسی مثالیں نہیں ملیں گی، جس طرح میزائل گرا کر بے قصور لوگوں کی جان لی جا رہی ہے، جس طرح انسانوں کی آبادیوں میں امن کے نظام کو درہم برہم کیا جا رہا ہے، جنگل کی زندگی میں بھی ایسے حالات پیش نہیں آتے، جنگل کا جانور پھر بھی محفوظ ہے، انسان تو اتنا بھی محفوظ نہیں رہا۔ تو ایسے دور میں آپ دیکھیے کہ اسلام کیا تعلیم دیتا ہے، اور یہ کئی کے لیے ہو رہی ہیں لڑائیں پیٹرول کے واسطے، اپنی دولت کے لیے ہزاروں لوگوں کی خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے پیٹرول کے پاور کو حاصل کرنے کے لیے، لاکھوں گھروں پر بم برسائے جا رہے ہیں اپنی فرونیت کو، اپنے تکبر کو، اپنی برتری کو ظاہر کرنے کے لیے۔ اسلام میں خطری طور پر اس کی اجازت نہیں ہے، اسلام میں لڑنے کی اجازت صرف فی سبیل اللہ، یعنی اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے، یعنی کسی مقام پر اسلام پر قائم رہنا مسلمانوں کے لیے ناممکن ہو گیا تو ایسے موقع پر دین حق پر قائم رہنے کے لیے ڈیفنس کے طور پر پھر مسلمانوں کو لڑنے کی اجازت ہے، اس کے علاوہ اجازت نہیں ہے۔ قاتلوا مطلق نہیں ہے، قاتلوا فی سبیل اللہ کنڈیشنل اجازت دی جا رہی ہے، لڑو لیکن خبردار اپنی سلطنت کے حدود کو پھیلانے کے لیے نہیں، اپنی ضد کو، اپنی ہٹ دھرمی کو پوری کرنے، اپنی نسلی برتری کو ثابت کرنے کے لیے نہیں، اپنی انانیت، اپنی فرعونیت کو ظاہر کرنے کے لیے نہیں، فی سبیل اللہ
अगर हक के कलिमे को बुलंद करने के लिए लड़ना अगर नागजीर हो जाए तो लड़ो, लेकिन सिर्फ हक के कलिमे को बुलंद करने के लिए लड़ो, अपनी नफसानियत को उसमें दखल ना दो। ये पहली शर्त है जंग के सिलसिले में, फी सबीलिल्लाह लड़ने की इजाजत है, उसके अलावा इजाजत नहीं। नंबर दो, खातिलू फी सबीलिल्लाह, किसे लड़ो? अल्लज़ीना युखातिलूनकुम, सिर्फ उनसे लड़ो जो तुमसे लड़ते हैं, जो तुमसे नहीं लड़ते फिर उनसे मत लड़ो। जो सिपाही मैदान जंग में आकर लड़ रहे हैं उनका मुकाबला करो, ये नहीं कि मासूम बच्चों पर बम बरसा कर उनको अपाहिज बना दो, घरों पर बम बरसा कर औरतों को खौफ और दहशत में मुब्तला कर दो, ये नहीं। नंबर दो, अल्लज़ीना युकातिलूनकुम, जंग सिर्फ और सिर्फ उन्हीं से लड़ी जाए जो तुमसे लड़ते हैं। तो यहाँ से इस्लाम का नजरिया जिहाद और तरीक़ा जिहाद साबित होता है कि इस्लाम में जंग के मौके पर सिर्फ उन्हीं लोगों से लड़ने की इजाज़त है जो मुसलमानों से लड़ने के लिए आए। जो लड़ने के लिए नहीं आए उनसे लड़ने की इजाज़त नहीं, जो मुसलमानों से लड़ने के लिए आए तलवार उठाकर मुकाबले में आ जाए सिर्फ उन्हीं से लड़ने की इजाज़त है, उनके अलावा लड़ने की इजाज़त नहीं। क्या मतलब? मतलब ये निकला कि बूढ़े लोगों को कत्ल करने की इजाज़त नहीं, बच्चों को कत्ल करने की इजाज़त नहीं। आज क्या हो रहा है देखिए, आप अखबार उठा कर देखिए, न्यूज़पेपर खोल कर देखिए, सोशल मीडिया पर देखिए, जो इंसान सिविलाइजेशन का दावा कर रहा है उससे बड़ा वहशी दरिंदा इंसानियत की तारीफ में आपको नहीं मिलेगा। अभी राज मोहतरम, इस्लाम ये कहता है कि औरतों को कत्ल ना किया जाए, पूरे औरतों को छोड़ दो, कितनी आबादी होती मर्दों से बढ़कर औरतें होते हैं, किसी बात में ना छोड़ दो उनको, ऐसे ही कत्ल मत करो, बच्चों को कत्ल मत करो, छोटे बच्चों के आप तो जन्नत के फूल हैं, उनको कत्ल मत करो। हुक्म दिया गया कि जो बूढ़े तलवार नहीं उठा सकते, जंग में आने के काबिल नहीं, उनको भी छोड़ दो, क्योंकि जब तुमसे लड़ाई के काबिल नहीं बचे तो उनकी जान लेकर तुम कौन सा बड़ा तीर मार रहे हो? जो आप ही मर रहा हो उसको क्या मारा, तो क्या हमारा कमजोर पर हाथ दस्ते जुल्म दराज करके तुम क्या अपनी मर्दानगी को जाहिर कर रहे हो? इजाजत नहीं है कि बूढ़ों को कत्ल किया जाए। और फरमाया गया, बात सुनिए, बच्चों को कत्ल ना किया जाए, औरतों को कत्ल ना किया जाए, बूढ़ों को कत्ल ना किया जाए, किसी भी मुल्क की आबादी के तनासुब में, पॉपुलेशन में आप इन तीन किस्म के तबकात को निकाले तो आबादी बची क्या जाती है, 70-80% तो ये लोग होते हैं, कम से कम 60-70% होते हैं, तो मेजॉरिटी ऑफ द पीपल तो ऐसे होते हैं कि जिन पर जिहाद के मौके पर भी हाथ उठाने की इजाज़त नहीं दी गई। बच्चों को कत्ल मत करो, औरतों को कत्ल मत करो, बूढ़ों को कत्ल मत करो। अब जो बचे उनमें फिर क्या शर्त है? जो अपाहिज हों, लंगड़े हों, लूले हों, उनको कत्ल मत करो, जो अंधे हों, नाबीना हों, उनको कत्ल मत करो। फिर उसके बाद क्या बताया गया? जो लोग जो दुर्वेश अपनी खानखाहों में इबादतों में मसरूफ़ रहते हैं, जो राहिब गिरजाघरों में इबादतों में मसरूफ़ रहते हैं, यहाँ पर समझ जाए कि जो सन्यासी जो जोगी जंगलों में इबादतों में तपस्या में बैठे होते हैं, उनको इंसानों से कोई लेना देना नहीं होता, और वो ना इंसानों की आबादियों में आते हैं, ना किसी के लेने में ना देने में, बेचारे अपना अपन जाकर जंगलों में बैठकर जड़ी बूटियों पर गुजारा करके वो ज़िंदगी गुजारते हैं, तो ऐसे लोगों की खतर मत करो। सैयद अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने जब मुल्क शाम की तरफ काफिला रवाना किया था तो बतौर खास इस्लामी लश्कर को ताकीद की थी कि तुम मुल्क शाम को जा रहे हो, मुल्क शाम में ईसाइयों के कई गिरजाघर हैं और कई ईसाई माबदों में गिरजाघरों में कई ऐसे पादरी हैं जो तारीख दुनिया है, दुनिया से उनको लेना देना नहीं है, वो सिर्फ अपने खानखाहों में अपने इबादत गाहों में इबादत में मसरूफ है, खबरदार उनकी जान ना लेना। हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला ने बतौर खास इस्लामी लश्कर को एक तालीम दी थी। बताइए आप, क्या दुनिया के किसी मजहब के मानने वाले ऐसे तालीमात पेश कर सकते हैं कि तुम दूसरे मजहब के मजहबी पेशवाओं के तकद्दुस को भी पामाल ना करो, क्योंकि वो तुमसे लड़ने के लिए नहीं आ रहे हैं तो उनको अपने हल पर छोड़ दो? सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला ने बतौर खास, देखिए आप यहाँ पर रिकॉर्ड किया जा रहा है क़ौल सिद्दीक़ अकबर का, कि हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला ने अपने एक सिपे सालार यज़ीद बिन अबी सुफ़यान को अलविदा करने के लिए पायदापा उनके साथ गए सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, तो रुख्सत करते वक्त उन्हें फलदार दरख्तों के काटने, ऊँटों और शीरदार जानवरों को बिला ज़रूरत हलाक करने से मना फरमाया। हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि जो जानवर दूध देने वाले हों उनकी जान ना ली जाए, जो दरख्त फलदार हो उनको काटा ना जाए। पहले वहशी पर ऐसा होता था कि फातह कौम क्या करती, जब किसी शहर को फतह कर लेती तो जानवरों को कत्ल कर देती, दरख्तों में आग लगा देती, घरों को गिरा देते। इस्लाम ने ऐसे वहशी खवानीन पर अमल करने से रोका। इस्लाम ये कहता है कि जानवरों को कत्ल ना किया जाए, इंसान ये इस्लाम ये कहता है कि दरख्तों को जलाया ना जाए। आज घरों को जलाया जा रहा है एटम बम बरसा कर। इस्लाम ये कहता है कि जिन घरों में इंसान रहते हैं वो तो दूर की बात है, जिन दरख्तों के नीचे जानवरों को सहारा मिलता है उन दरख्तों को मत जलाओ। ऐसी इंसानियत की तालीम इस्लाम में पेश की गई है। चुनाचे हज़रत पीर करम शाह अज़हरी यहाँ पर लिखते हैं कि मुस्तशरिकीन हज़रात जो इस्लाम के नज़रिए जिहाद पर तरह तरह के इतराज करते हैं, वही इंसाफ से बताएं कि दुनिया में कोई कौम ऐसी गुजरी है या आज की कोई मुहज़्ज़िब मुतमद्दिन दुनिया में कोई ऐसी कौम मौजूद है कि जिसके जंगी क़ानून में अदल व इंसाफ का यूँ लिहाज रखा गया हो
आज दुनिया कहती है कि सिविलाइजेशन है, कल्चर्ड सोसाइटी है, लेकिन हाल क्या है? आज हाल यह है कि जब जंग शुरू होती है तो पुरअमन शहरियों पर और आबाद बस्तियों को एटम बमों से उड़ा कर रख दिया जाता है। औरतों, मासूम बच्चों, बूढ़ों, बीमारों किसी से दरगुजर नहीं की जाती। हॉस्पिटलों, दर्गाहों, इबादत खानों तक का भी एतराज़ पर से पुश डाल दिया जाता है कि ऐसे लोग इस्लाम के नज़रिए जिहाद पर किस मुंह से एतराज़ कर रहे हैं। इस्लाम तो ये कहता है कि जब जंग का मौका अगर आ जाए, जंग नागजीर हो जाए कलीमा हक को बुलंद करने के लिए, औरतों को कत्ल मत करो, बच्चों को कत्ल मत करो, बूढ़ों को कत्ल मत करो, अपाहिजों, नंगरों, लूढ़ों को कत्ल मत करो, अंधों, नाबीनाओं को कत्ल मत करो, पागलों, मजनूओं को छोड़ दो। इस्लाम ये कहता है कि जो जंग के काबिल ना हो बीमारों को छोड़ दो। अगर जवान है, अपाहिज नहीं है लेकिन बीमार है, जंग के लिए नहीं आ सकता तो उसको भी छोड़ दो। जानवरों को तो कत्ल मत करो, दरख्तों को तो आग मत लगाओ, घरों को तो मत ढाला। इस्लाम ऐसी तालीमत दे रहा है जो पुजारी, जो पादरी इबादतों में मसरूफ होते हैं, वो दुनिया से लेन देन नहीं रखते, जो तरके दुनिया की रहते सन्यासी होते हैं उनको छोड़ दो। इस्लाम ऐसे वादे तालीम दे रहा है। फिर किससे लड़ो? अल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम, जंग सिर्फ उन्हीं से करो जो तुमसे लड़ने के लिए मैदान में आ गए हैं। जो तुमसे लड़ने के लिए नहीं आए उनसे जंग मत करो, ये दूसरी शर्त है। और तीसरा कंडीशन क्या है? वला ततदू, हद से आगे ना बढ़ना। क्या मतलब? जो लोग तुमसे लड़ने के लिए आ गए हैं, जिनसे लड़ना तुम पर जरूरी होगा, उनसे लड़ते वक्त भी हद से आगे ना बढ़ना। हद से आगे ना बढ़ने का मतलब क्या? जंग में जितनी लड़ने की जरूरत हो उतना ही लड़ना, उससे बढ़कर उन पर भी जुल्म ना करना, उनका हौसला ना करना। आमतौर पर जंग में ऐसा भी होता है कि एक फरीद दूसरे फरीद के हाथ पैर काट देता है, इसकी आग बाहर निकाल देता है, मसला करता है। इस्लाम उससे भी मना फरमाता है। काफिरों के ताल्लुक से भी इस्लाम की इजाज़त यही है कि उनका मसला नहीं करना चाहिए, उनके जिस्म के आज़ा काट डालना, इस तरह उनको तकलीफ पहुँचाना, इसकी इजाज़त नहीं है। बहादुरों की तरह दोनों आपस में एक दूसरे से लड़ो, जितनी तुम्हें बहादुरी है तलवार के जोर पर दिखाओ, लेकिन मसला वगैरह करने की ऐसे मौके पर भी इजाज़त नहीं है। हद से ना बढ़ना, बेशक अल्लाह ताला दोस्त नहीं रखता ज़्यादती करने वालों को। तो इस्लाम का ये नज़रिया जिहाद है, क्योंकि वक्त काफ़ी हो रहा है, ऐसे बढ़कर तो हम रोशनी जान सकते। आप समझ जाइए कि इस्लाम कैसे वाज़ह तालीमात पेश कर रहा है। क़ातिलु फ़ी सबीलिल्लाह, लड़ो लेकिन अल्लाह की राह में, हक़ के कलिमे को बुलंद करने के लिए, अपनी अलानियत के लिए नहीं। अल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम, सिर्फ उन्हीं से लड़ो जो तुमसे लड़ने के लिए आ जाए, जो लड़ सकते हैं, उनके अलावा किसी को कोई नुकसान ना पहुँचा दे। वला ततदू, और जो लड़ने के लिए आ गए हैं उन पर भी ज़्यादती ना करना, उनका भी मसला ना बनाना, उनके भी हाथ पैर नहीं काटना, उनको भी बेकार किस्म की तकलीफें ना देना, गैर ज़रूरी तकलीफात में मुबतला ना करना। ये इस्लाम की तालीमात है। आप बताइए कि जो दीन ऐसी पाकीज़ा तालीमात पेश कर सकता हो, वो दीन दहशतगर्दी का अलमबरदार कैसे हो सकता है? इस्लाम हरगिज़ दहशतगर्दी का अलमबरदार नहीं है। जो लोग इस्लाम को दहशतगर्दी का मजहब करार देने वाले हैं, उनको अपने गरेबानों में झांक कर देखना चाहिए कि इस्लाम क्या तालीम दे रहा है और ख़ुद उनका तर्ज अमल क्या है। पैरहन फाड़ ले गुंचे तो वो जीनत ठहरे। शायर कहता है कि पैरहन फाड़ ले गुंचे तो वो जीनत ठहरे, हम गरेबा भी करें चाहते उस वाली। जैसा कि आप सुने होंगे, वो और एक शायर कहता है कि हम आप ही करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता। जो लोग इस्लाम को दहशतगर्दी का मजहब करार देते हैं, आप खुद गौर कीजिए, अल्लाह ताला ने आपको अकल दी है, आप गौर कीजिए कि उनका क्या नज़रिया है, उनका क्या अमल है, उनका क्या तर्ज अमल, उनका क्या तौर तरीक़ा है। अगर ऐसे पाकिदा मजहब पर वो लोग उंगली उठा रहे हैं तो उसकी कोई हैसियत ही नहीं है, उसकी कोई हकीकत ही नहीं है। अब यहाँ उमरतुल खदा के मौके पर पेश आने वाले सिचुएशन के लिहाज से इरशाद फरमाया जा रहा है कि और कत्ल करो उन्हें जहाँ भी पाओ। अगर हरम शरीफ में भी वो तुम पर तलवार उठा दें तो अब उसके सिवा तुम्हारे पास दूसरा रास्ता नहीं है कि डिफेंस करो। आज तुमको इजाज़त दी जा रही है, मेरे महबूब तुम्हारे दरमियान जलवा फरमा है, ये बदबخت अगर आज तुम पर तलवार उठाएं तो आज हरम शरीफ में भी तुमको तलवार उठा देने की इजाज़त है। और कत्ल करो उन्हें जहाँ भी पाओ और निकाल दो उन्हें वहाँ से जहाँ से उन्होंने तुम्हें निकाला था। पहले तो तुमको मक्के से बाहर कर दिया, मदीने में जाकर रहने पर तो लोग मजबूर हुए, फिर उमरा करने के लिए आए, गुज़िश्ता साल उमरा करने नहीं दिए तुमको। अब अगले को बदला करने का वक्त आ चुका है। जालिम पर जालिम के साथ मुआफ़ी का मामला करना मजलूम पर जुल्म करने के बराबर है। अब इन्होंने अगर तुम पर ऐसा जुल्म किया तो ऐ मुसलमानों तुमको भी इजाज़त दी जा रही है, जहाँ से तुमको उन्होंने निकाला तुम उनको वहाँ से निकाल दो। चुनाचे इस हुकुम पर फतह मक्का के मौके पर अमल हुआ। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम काफिरों को मक्के के बाहर कर दिया। ना सिर्फ ये कि सन 8 हिजरी में ये वाकया पेश आया, टिल 1436 हिजरी यानी 1426 साल पूरे गुजर जाने के 28 साल पूरे गुजर जाने के बाद आज भी इस मसले पर अमल हो रहा है। आज भी कोई काफिर हरम में तो क्या, हरम शरीफ के कई किलोमीटर दूर हुदूद हरम में भी दाखिल नहीं हुए। ये अल्लाह ताला के इस हुक्म की तामील है। उन्होंने तुमको जहाँ से निकाला तुम उनको निकालो, उन्होंने तो तुमको टेम्पररी निकाला, तुम क़यामत तक के लिए काफिरों को मक्के के बाहर निकाल दो। मेरे हबीब, तुम्हारी नबूवत की शान यही है।
जिसका नाम मोहम्मद है, उसके सर पर हमने पैगंबरों की सरदारी का ताज रखा है। वो हमारे ऐसे महबूब हैं कि हमारे महबूब को इन्होंने मक्के के बाहर किया इन काफिरों ने, हम क़यामत तक की सुबह तक के लिए हमेशा के लिए काफिरों को मक्का तो क्या मक्के के कई कई किलोमीटर दूर से बाहर कर देंगे। चुनाचे आज तक इस पर अमल हो रहा है। कोई काफिर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई रसूल नहीं मानने वाला आज हरम तो क्या मक्के के सराउंडिंग में भी कदम नहीं रख सकता। ये हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान महबूबियत की जलवा गरी है। अज़ीज़ाने मोहतरम, इरशाद होता है कि जहाँ से उन्होंने तुम्हें निकाला तुम उन्हें वहाँ से निकाल दो। और फितना अंगेजी तो कत्ल से भी ज़्यादा सख्त है। अगर आज मजबूर होकर तुमको कत्ल कर देना पड़े उनको, तो हो सकता है ये कहेंगे कि कत्ल कर रहे हैं, हरम में कत्ल कर रहे हैं, ये बोलने वाले कौन से दूध में धुले रहे हैं, ये तो फितना अंगेज हैं। और फितना तो कत्ल से भी ज़्यादा सख्त है। उसके बाद इरशाद होता है फितने से मुराद यहाँ पर शिर्क है या मुसलमानों को हरम शरीफ में आने से रोकना। जब ये लोग शिर्क में मुब्तला होते हैं और ये लोग जब मुसलमानों को हरम शरीफ में आने से नहीं रोकते, अगर इन पर तुम तलवार उठा दो तो कौन सा गलत काम है। उसके बाद इरशाद होता है कि और ना जंग करो उनसे मस्जिद हराम के करीब, यहाँ तक कि तुमसे वहाँ जंग करने लगे। खबरदार किया जा रहा है मुसलमानों, खबरदार पहल नहीं करना जंग में, हरम शरीफ में जंग की पहल तुम्हारी तरफ से ना होने पाए। उनसे जंग ना करो मस्जिद हराम के करीब जब तक कि वो तुमसे जंग करने ना लग जाए। अगर उन्होंने जंग करना शुरू कर दिया तो डिफेंस में तलवार की उठाने की इजाज़त है, पहल करने की तुमको इजाज़त नहीं है। सो अगर वो लड़ें तुमसे तो फिर कत्ल करो उन्हें, यही सजा है काफिरों की। फिर अगर वो बाद आ जाए तो अल्लाह ताला बख्शने वाला हमेशा रहम फरमाने वाला है। उसके बाद इरशाद होता है कि लड़ते रहो उनसे यहाँ तक कि ना रहे फितना और हो जाए दीन सिर्फ अल्लाह के लिए। फिर अगर वो बाद आ जाए तो सख्ती किसी पर जायज़ नहीं सिवाय ज़ालिमों के। अब यहाँ पर यहाँ जिहाद का हुक्म ये बताया जा रहा है कि जिहाद करने की इजाज़त कब है मुसलमानों को। जाकर किसी कौम पर हल्ला बोल देना, उसको जिहाद का नाम देना, ये इस्लाम की तालीम नहीं है। इस्लाम का नज़रिया जिहाद ये है कि अगर किसी मुल्क में काफिर मुसलमानों से लड़ने की तैयारी कर लिए हैं, पक्का यकीन है कि लड़ने वाले हैं, आ गए हैं लड़ने के लिए या लड़ने का पक्का इरादा रखते हैं, अगर मालूम हो गया तो फिर मुसलमानों को इजाज़त है कि अपने डिफेंस के लिए उनसे जंग करें। लेकिन उसके लिए शर्त क्या है, रात को जब सब लोग सो रहे हैं मिसाइल गिराकर औरतों बच्चों बूढ़ाओं पाइयों को बर्बाद कर डालो, नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, ये इस्लाम की तालीम नहीं। इस्लाम की इंसानियत की और रहम की और अमन की तालीम यह है कि पहले मुसलमानों को चाहिए कि उस शहर में जाकर वहाँ के लोगों पर इस्लाम पेश करें। पक्का यकीन है कि वो लोग हम पर हमला करने वाले हैं, अटैक करने वाले हैं, तो डिफेंस के लिए लड़ने की इजाज़त है। लेकिन उसमें भी शर्त क्या है, पहले जाकर वहाँ के लोगों को जमा करके उन पर इस्लाम को पेश करें। बोले कि हम लड़ना नहीं चाहते, आप मुसलमान हो जाइए, आप हमारे भाई हैं, हम लड़ना नहीं चाहते। अगर वो लोग मुसलमान हो जाए तो ख़त्म, जंग की नौबत ही नहीं आएगी। अगर वो लोग मुसलमान नहीं हुए तब भी तलवार उठाने की इजाज़त नहीं है। तो दूसरी बात क्या बोलना है उनको, अगर आप लोग मुसलमान नहीं होना चाहते, हमको पक्के जरिए से मालूम हुआ कि आप लोग हम पर अटैक करने वाले हैं और हम अपना डिफेंस तो करने का हक रखते हैं, दुनिया में हर किसी को अपनी दिफा की पोजीशन हासिल है, चुनाचे हमको पक्के जराए से मालूम हुआ कि आप हम पर हमला करने वाले हैं और आप हमारा दीन भी कबूल करने तैयार नहीं है, तो कम अज़ कम एक काम आप ये कीजिए कि हमको टैक्स दे दीजिए साल में एक मरतबा, ताकि आपकी तरफ से हमको किसी किस्म का खौफ अंदेशा बाकी ना रहे। सालाना इतना टैक्स आप हमको अदा कीजिए, हमारे बाज़ीगुज़ार बन जाइए। अगर वो लोग मान ले तो टैक्स लेकर उनको छोड़ देने का हुक्म है, जिज़िया लेकर छोड़ देने का हुक्म है। अगर वो लोग इस्लाम भी कबूल नहीं करते और जिज़िया देने पर भी तैयार नहीं है और लड़ना ही चाहते हैं, तो ऐसी सूरत में सिवाय तलवार उठाने का और क्या रास्ता बाकी रह जाता है। डिफेंस तो करने का हर दुनिया की हर सोसाइटी हर समाज हर माशरे में तस्लीम किया जाता है। चुनाचे इरशाद होता है कि अगर ये फितना सर पड़ जाए तो फिर लड़ाई जारी रखने की इजाज़त नहीं है। जब दीन अल्लाह के लिए हो जाए, दीन के अहकाम पर अमल करने के काबिल बन जाए हर आदमी वहाँ पर, अगर वो रोकते नहीं है तो फिर फौरन जंग रोक देना चाहिए। अल्लाह ताला फरमाता है कि ज़्यादती किसी पर जायज़ नहीं सिवाय ज़ालिमों के, किसी हालत में ज़्यादती करने की इस्लाम इजाज़त नहीं दे सकता। और उसके बाद इरशाद होता है कि हुरमत वाला महीना हुरमत वाले महीने का बदला है और सारी हुरमतों में बराबरी चाहिए, तो जो तुम पर ज़्यादती करे तुम उस पर ज़्यादती करो, लेकिन उसी कदर जितनी ज़्यादती उसने तुम पर की हो, और डरते रहा करो अल्लाह से और जान लो यकीन अल्लाह परहेजगारों के साथ है, अल्लाह की मदद परहेजगारों के साथ है। यहाँ बताया जा रहा है कि अगर ये लोग ज़ुल्क़ादा के महीने की हुरमत का लिहाज ना रखें, ज़ुल्क़ादा के महीने में अगर तुम पर तलवार उठा दें तो तुमको हम इजाज़त देते हैं कि ज़ुल्क़ादा ही के महीने में तुम उनके अटैक का जवाब दे सकते हो, क्योंकि इस मामले में बराबरी है। और उसके बाद यहाँ इरशाद होता है कि और ख़र्च किया करो अल्लाह की राह में, क्या खर्च करो, अनफिकु फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में खर्च किया करो, मुतलक है, यह नहीं बताया गया क्या चीज़ खर्च करो। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कई बातें हैं, एक बात तो यह है इसमें कि जब जिहाद का मौका आ जाए तो उससे रुको मत, अपनी जान को अल्लाह की राह में खर्च कर जाओ, क्योंकि डिफेंस का देखिए जिहाद का लफ्ज़ ऐसा बदनाम करके रखे, जिहाद बोले तो गाली के वैसा। मैं अर्ज़ कर रहा हूँ आपके सामने, दुनिया की हर सोसाइटी हर समाज हर माशरा डिफेंस के हक़ को तस्लीम करता है, वही जिहाद है।
जब नौबत आ जाए जिहाद की, तो अगर दीन पर कायम रहना मुश्किल हो जाए, अगर कोई कलमा पढ़ने से वहाँ रोक रहा है, तो ऐसे मौके पर जिहाद की इजाज़त है। तो ऐसे मौके पर अपनी जान को बचा कर रखने की फिक्र मत करो, ये मतलब है। और दूसरा मतलब इसका ये है कि जिहाद में अपना माल खर्च करने से मत रुको, क्योंकि जाहिर सी बात है कि जब जंग की बात आती है तो जान के साथ माल भी खर्च करना पड़ता है, हर तरह की कुर्बानी देनी पड़ती है, उस मामले में पीछे मत हटो। बाद मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि अनफिकू फी सबीलिल्लाह मुतलक है, यानी हर वो काम जो अल्लाह ताला की रजा के लिए किया जाता है, उसमें जो भी पैसा खर्च होता है, चाहे वो फर्ज हो, वाजिब हो, नफिल हो, मुस्तहब हो, कोई काम हो। अब रमजान का महीना है, सहरी आप करा रहे हैं, इफ्तार आप करा रहे हैं, ये भी फी सबीलिल्लाह में शामिल है। अगर कोई किसी को पानी पिला रहा है तो ये भी फी, ठंडा पानी खरीद कर अगर पिला रहा है तो वो भी फी सबीलिल्लाह में शामिल है। यानी हर वो काम जो अल्लाह की रजा खुशनदी के लिए किया जाए, फी सबीलिल्लाह में शामिल है, चाहे वो फर्ज ज़कात हो या नफिल सदक़ात हो या कोई काम हो या खाना खिलाना हो। जैसे हमारे पास अहले सुन्नत वल जमात के पास तो रिवाज है, ग्यारहवीं शरीफ वगैरह में खूब खूब खाना खिलाया जाता है, मुहर्रम के महीने में सैयदना इमाम हुसैन की इशारे सवाब के लिए शरबतों की सबीलें लगाई जाती हैं। इस तरह बुजुर्ग आए दिन के उत्सवों के मौके पर लंगर का अहतमाम होता है, फातिहा वगैरह के मौके पर शीरीनी वगैरह तकसीम की जाती है। यानी खिलाने पिलाने में हर अच्छे काम में जो भी पैसा खर्च होता है, चाहे वो खिलाने पिलाने में हो या किसी एंगल से कोई भी अच्छा काम हो, उसमें इंसाफ फी सबीलिल्लाह में शामिल है। और खर्च किया करो अल्लाह की राह में, और अपने आप को हलाकत में मत डालो, ला तुल्कू बिअयदीकुम मिनत तहलुका, अपने आप को हलाकत में मत डालो। अपने आप को हलाकत में मत डालो का क्या मतलब है, इसके भी कई पहलू हैं। इसका एक पहलू यह है कि जिहाद छोड़कर अपने आप को हलाकत में मत डालो, अगर तुम जिहाद छोड़ दोगे तो कमजोर पड़ जाओगे, हलाक हो जाओगे। इतना ही तो मतलब ये निकला इसका कि जिहाद छोड़ना कोई अपने आप को हलाकत में डालना है, या जिहाद की तैयारी, अगर जिहाद का अगर मौका आए तो है वो, जब मौका नहीं है, शराइत नहीं है। अब आजकल क्या हो गया, ना जिहाद का मौका है, ना सिचुएशन है, ना शराइत है, जो दिल में आया उसको जिहाद का नाम दे रहे हैं। तो ये जिहाद जिहाद नहीं है, ये शैतानियत है, ये जुल्म है, ये नफसानियत है। जिहाद का मतलब यह है कि जब वाकईतन ऐसी सूरत हाल पेश आ जाए तो ऐसे मौके पर अपने आप को हलाकत में मत डालो, यानी मतलब है कि जिहाद से बच के मत रहो, या जिहाद के लिए तैयारी करने में कोताही मत करो। और बाद उलमा फरमाते हैं कि यहाँ ये हुक्म भी कॉमन है, अपने आप को हलाकत में मत डालो, मतलब किसी तरह अपने आप को हलाकत में मत डालो। कैसा, तो मुफस्सिरीन उसके कई पहलू बयान कर दिए। एक पहलू ये बयान किया गया, अल्लाह के राह में खर्च करना तर्क मत करो। अगर तुम अल्लाह के रास्ते में तर्क करना खर्च करोगे तो बलाओं आफतों में हलाक हो जाओगे। तो अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करना कोई अपने आप को हलाकत में डालना है, एक मतलब ये बयान हुआ। एक मतलब ये भी बयान हुआ कि इसराफ मत करो, यानी अल्लाह ताला ने अस्बाब की दुनिया में जो तुमको माल दौलत दी है उसको एक अंदाजे के मुताबिक खर्च करो। बेजरूरत चीज़ों में इतना खर्च कर देना कि उसके बाद ज़रूरत के मौके पर लोगों के सामने भीख मांगने हाथ फैलाने की ज़रूरत पेश आए, ये भी कोई अपने आप को हलाकत में डालना है। खर्च करने में मायानर भी होना चाहिए, यानी मतलब ये कि अल्लाह ताला ने जब माल दौलत अता की है तो उसको गैर गलत कामों में खर्च नहीं करना चाहिए, वक्त ज़रूरत पैसा काम आ सकता है। इसराफ से बचो, अगर इसराफ करोगे तो हलाक हो जाओगे, एक मतलब ये है। दूसरा मतलब, नंबर तीन, बाद उलमा इसका एक मतलब ये भी बयान करते हैं कि अपने आप को हलाकत में मत डालो का मतलब ये है कि जहर मत खाओ, खुदकशी मत करो। मिसाल के तौर पर सिगरेट नोशी है, दुनिया भर के उलमा मुफ्ती कराम ने इस बात पर इजमा कर लिया है कि सिगरेट पीना हराम है। पहले कराहत का हुक्म था, लेकिन अब दुनिया भर के उलमा का इंटरनेशनल लेवल पर, अरब उलमा का, फिर उसके बाद बकिया उलमा ने भी उसको तस्लीम किया, उलमा ने इजमा किया है कि सिगरेट पीना हराम है मौजूदा उलमा ने। क्यों? इस वास्ते कि मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से पहले ये साबित नहीं था कि वो लाजिमी तौर पर उससे नुकसान पहुंचता है, नहीं मालूम था। अब मेडिकल साइंस इस बात को प्रूफ कर चुकी है, साबित कर चुकी है कि सिगरेट नोशी सम में खातिल है, स्लो पॉइजनिंग है। गुटखा खाना स्लो पॉइजनिंग है, पूरी दुनिया को मालूम है, तो हराम है। लोग क्या समझते हैं, मैं कौन सा गलत काम कर रहा हूँ, मैं शराब पी रहा हूँ क्या, मैं तो सिर्फ गुटखा खा रहा हूँ। सिर्फ ये मालूम होना चाहिए कि जिस तरह शराब पीना हराम है तो गुटखा खाना भी हुरमत के दर्जे में है, मकरूह अकरूह नहीं। इस आयत मुबारक की रोशनी में ला तुल्कू बिअयदीकुम मिनत तहलुका, अपने आप को हलाकत में मत डालो। अगर कोई सिगरेट पीता है या गुटखा खाता है या जहर खाता है, जहर बोल तो जहर को जहर बोलकर तो कोई भी नहीं खाता, मतलब ये बदली हुई शक्ल में स्लो पॉइजनिंग जो चीज़ें होती हैं उनसे भी बचने का हुक्म दिया जा रहा है। और नंबर चार, इसका मतलब ये बयान किया गया कि खुदकशी मत करो, ना तुल्कू बिअयदीकुम मिनत तहलुका, मतलब ये कि खुदकशी मत करो, अपनी जान को हलाकत में मत डालो। क्योंकि जान तुम्हारे बाप की जागीर नहीं है कि जब चीज़ चाहा रख लिए, जब चीज़ चाहा ज़ाया कर दिए, मेरी जान मेरी मर्जी। तुम्हारे नानी की मीरास में, दादी के जहेज में नहीं मिली, तुम्हारे बाप की जागीर नहीं है, वो अल्लाह की अमानत है। अल्लाह ताला ने अपनी मर्जी से तुम्हारे पास बतौर अमानत की वदियत रखी है, जब तक वो है उसको संभाल कर रखना ये तुम पर लाजमी है, ज़रूरी है। मेरी जान है ऐसा तुम समझ रहे हो कि जान मेरी है, ये बहुत बड़ी जहालत है, बहुत बड़ी नादानी है। तुम अपने घर से नहीं लाए कि तुम्हारी है, अल्लाह ताला ने अपनी मर्जी से दी है, बतौर अमानत के है। तो इससे साबित होता है कि खुदकशी करना सख्त तरीन हुरमत का दर्जा रखता है। अब खुदकशी करने वाला इस वक्त से भी बहुत बड़ा बदबख्त है,
कि दूसरे गुनाह करने वाला गुनाह करता है, बाद में मरते मरते रुजू कर लेता है, अक्सर कम अज कम मरते वक्त अल्लाह ताला की रहमत से उम्मीद रख के मरता है, कम अज कम गुनाहगार भी रहा तो अल्लाह की रहमत की उम्मीद तो रखता है मरते वक्त। लेकिन ये बदबख्त खुदकशी करने वाला जो आखिरी अमल करता है, वो आखिरी अमल भी उसका अल्लाह की रहमत से नाउम्मीदी पर होता है, यानी उसका खातिमा रहमत खुदाउंदी से नाउम्मीदी पर होता है, उसका खातिमा बहुत बुरा होता है। और हदीस पाक में तो वही है कि जब कोई शख्स किसी जरिए से अपने आप को हलाक करता है तो जब तक क़यामत क़ायम नहीं होगी उस वक्त तक उसी जरिए से उसको अज़ाब दिया जाता रहेगा, क्योंकि उसका खातिमा बहुत बुरी हालत पर हुआ। तो फरमाया जाता है ना फेंको अपने आप को हलाकत में, इसका क्या मतलब है? आज के मॉडर्न ज़माने में ये बात भी सुनने में आ रही है अमेरिका वगैरह में बाज़ इलाकों में कि जब किसी आदमी को मालूम होता है कि उसका मर्ज़ लाइलाज है, उसका इलाज हो ही नहीं सकता, तो उसको पक्का रखने के मेरा इलाज नहीं होता, तो बाकायदा वकील के जरिए नोटरी करवा कर वो डॉक्टर को राजीनामा दे देता है, और उसके बाद डॉक्टर एक जहर का इंजेक्शन लगाकर उसकी जान ले लेता है कि रोज़ रोज़ मरने से एक दिन मर जाना अच्छा। आजकल ऐसा भी हो रहा है कि नोटरी बाकायदा नोटरी कराई जाती है वकील के जरिए, उसके बाद फिर डॉक्टर पकड़ेगा तो वहाँ की परेशानी, डॉक्टर पूरी कानूनी कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद एक इंजेक्शन ऐसा देता है कि क़यामत तक की नींद उसको फुला देता है, यानी ये भी खुदकशी है। अब आप बोलेंगे फिर करना क्या चाहिए? तो इस्लाम का नजरिया ये है कि बीमार भी हो आदमी तो खुदकशी ना करे। क्या करना फिर? कुछ नहीं करना, अमल बैठना। अल्लाह ताला हर चीज़ के लिए एक लिमिट रखा, वो बीमारी की भी एक लिमिट होती है, वो कोई 100-200 साल के लिए नहीं होती, बल्कि बीमारी भी जब अपनी एक हद को पहुंचती है तो खुद मौत का पैगाम लेकर आती है, और अल्लाह ताला के हुक्म से खुद इंसान की जिंदगी का खातिमा बहरहाल हो ही जाता है। तकलीफ तो उसमें भी है, तकलीफ तो इसमें भी है, बहरहाल खुदकशी करना जायज़ नहीं है, एक मतलब इसका ये भी निकला। बाद उलमा फरमाते हैं इससे ये साबित होता है कि हर वो चीज़ जो इंसान की जान को नुकसान पहुँचाती हो उस चीज़ को इस्तेमाल करना जायज़ नहीं है। जैसे मिसाल के तौर पर अगर आपको मालूम है कि आप वहाँ जाएंगे तो हलाक हो जाएंगे, तो ऐसे मुकाम पर जाने की इजाज़त नहीं है, यानी बेतहाशा गाड़ियाँ ऐसा चलाना कि पक्का मालूम है कि इस तरह जाने पर एक्सीडेंट हो सकता है, इसके बावजूद उस तरह अगर कोई जाकर मर रहा है तो वो भी अपने आप को हलाकत में डालने के बराबर है और अल्लाह ताला की अमानत को ज़ाया करने के बराबर है। इसका एक पहलू ये भी बयान किया गया कि अगर किसी मुकाम पर ताउन है, प्लेग की बीमारी फैली हुई है, आपको मालूम है कि आप वहाँ जाएंगे तो उस बीमारी का आप भी निशाना बनेंगे, तो ऐसे मौके पर उस मुकाम पर जाने की भी ममानियत है। जहाँ पहले से ताउन फैल गया, आप जहाँ रहते हैं वहीं पर ताउन फैल गया तो बाहर जाने की इजाज़त नहीं है, लेकिन आप जिस मुकाम पर रहते हैं वहाँ ताउन नहीं है, दूसरे मुकाम पर ताउन है, तो जहाँ ताउन है, जहाँ प्लेग की बीमारी पहले से फैली हुई है, वहाँ जाने की भी इजाज़त नहीं है, क्योंकि इस तरह भी अपने आप को हलाकत में डालना आम अदम बरसरे मतलब काफ़ी हो रहा है, यूँ समझिए आपके किसी भी तरह अपने आप को हलाकत में डालना जायज़ नहीं है, क्योंकि आपकी जान आपकी नहीं है, आपकी ज़िंदगी आपकी नहीं है। सबसे बड़ी मिस्टेक यहाँ पर ये हो रही है, इंसान बोल रहा है ये मेरा हाथ है, ये मेरा पैर है, मेरी आँख है, मेरा कान है, मेरी नाक है, मेरी जान है, मेरा है, मेरा है। ये काफिर बोल सकता है, मोमिन नहीं बोल सकता, क्योंकि अल्लाह ताला ने ईमान वालों से उनकी जानों को उनके मालों को खरीद चुका। अब कोई चीज़ आपकी नहीं, हर चीज़ अमानत है आपके पास। आप अगर अमानत में खयानत नहीं करेंगे तो जन्नत में पहुँचेंगे, खयानत करेंगे तो जहन्नम में जाएंगे, क्योंकि जिसने आपको वो चीज़ दी है उसने उसका तरीक़ेकार भी आपको बताया है। तो फरमाया गया कि अपने आप को हलाकत में मत डालो और अच्छे काम किया करो, बेशक अल्लाह ताला मोहब्बत फरमाता है अच्छे काम करने वालों से। अब यहाँ पहुँच कर एक तरह से ये रुकू तकमील को पहुँच रहा है, बस एक पहलू इस रुकू में एक गोशा और बाकी जगह हज और उमरे के मसाइल का बयान है, बस 5-7 मिनट में उसका बयान करके हम अपने दर्स को इख्तिताम पर पहुँचा देंगे। जैसा मैंने शुरू दर्स में कहा कि इन मसाइल को तफसील से बयान करने में फ़ायदा नहीं है, क्योंकि एक तो इन मसाइल की ज़रूरत हर किसी को पेश नहीं आती, नंबर एक, और नंबर दो पहली मरतबा पूरे मसले सुनकर याद भी नहीं होते। तो इंशाल्लाह इख्तिसार के साथ मुफीद मतलब और नहायत अहम तरीन मसाइल का इख्तिसार के साथ बयान करते करते इस दर्स को इख्तिताम तक पहुँचाया जाएगा। एक पहलू और बाकी रहेगा, वो क्या है? हज और उमरे के मसाइल का बयान। अब हज का जिक्र निकला था चांद के सिलसिले में, तो फिर प्रोडक्ट कर बात हज पर आ गई। अब इसके बाद के रुकू में भी फिर हज ही का जिक्र होने वाला है। इसके बाद के दर्स में रुकू नंबर 25 में हज के ताल्लुक से मज़ामीन बयान हो रहे हैं। अब यहाँ क्या इरशाद हो रहा है, गौर से समाप्त फरमाएं, इंशाल्लाह याद आओ अपने बगैर जल्दी जल्दी मैं अर्ज़ करने की कोशिश करूँगा। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि पूरा करो हज और उमरा अल्लाह की रजा के लिए, फिर अगर तुम भिड़ जाओ तो कुर्बानी का जानवर जो आसानी से मिल जाए वो भेज दो, और ना मुझाओ अपने सर यहाँ तक के पहुँच जाए कुर्बानी का जानवर अपने ठिकाने पर। बस जो शख्स तुम में से बीमार हो या उसे कुछ तकलीफ हो सर में, अगर वो सर मुझाले तकलीफ की वजह से, तो फिदिया दे रोज़े या खैरात या कुर्बानी, और जब तुम अमन में हो जाओ तो जो फ़ायदा उठाना चाहे उमरे का हज के साथ तो उसे जो मैसर हो कुर्बानी दे, फिर जिसे कुर्बानी की ताकत ना हो तो 3 रोज़े रखें हज के वक्त, और घर को लौटने के बाद 7 रोज़े रखकर 10 रोज़े पूरे करें। ये रियायत उसके लिए है जिसके घर वाले मस्जिद हराम के करीब ना हो, और डरा करो अल्लाह से और जान लो कि बेशक अल्लाह ताला सख्त सजा देने वाला है। यहाँ पर हुक्म दिया जा रहा है कि हज और उमरे को अल्लाह के लिए पूरा करो। क्या मतलब है? दो मतलब है। पहला मतलब ये है कि जब तुम हज का या उमरे का इरादा कर लो और किसी वजह से अगर
उस वक्त पूरा ना कर सके बाद में पूरा करना, उसकी कज़ा करना। जैसा कि हमारे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुदैबिया के साल 7-6 हिजरी में इरादा फरमाया था और नहीं हो सका 7-7 हिजरी में सरकार ने उसकी कज़ा की, यानी उम्र का हज का अहराम बांध कर अगर किसी वजह से अहराम खोल देना पड़े तो बाद में उसकी कज़ा कर लो, पूरा करो यानी कज़ा करो, एक मतलब ये भी है। और दूसरा मतलब इसका ये भी है कि हज और उम्र के लिए आओ तो अल्लाह की इबादत की नीयत से आओ। दौरे जाहिलियत में यह हुआ था कि हज और उम्र एक पिकनिक स्पॉट बन के रह गया था, लोग आते, बड़े बड़े बाजार लगते, तरह तरह के खेल तमाशे होते, खतीब आकर अपनी खिताबत के फसाद बलाहत के जोहर दिखाते, शोरा आकर अपनी शायरी की घनगरज में कौम को उलझाते, दुकानें लगती, मेले ठेले होते, खेल तमाशे हिस्से होते, इबादत का पहलू बिल्कुल नरम पड़ गया था। तो यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि हज को उम्रे को आओ तो इबादत के लिए आओ, अल्लाह के लिए आओ। जैसा रमज़ान मुबारक का आखिरी अशरा है, खालिस इबादत के लिए है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका तो ये है कि दुनिया और दुनिया की किसी चीज़ से आप ताल्लुक ना रखें रमज़ान के आखिरी अशरे में। और आपकी उम्मत का ये हाल है कि रमज़ान के आखिरी अशरे में उनको तरावी पढ़ने मौका नहीं मिलता कारोबार से, इस वास्ते पहले ही शरीरों में खतना कर लेते हैं। आप देखिए कि नबी किधर ले जा रहे हैं और उम्मत किधर जा रही है। रमज़ान का आखिरी अशरा हमारे पास है, शायद हमारे कर्नूल में भी उस हद तक नहीं है। आप बड़े बड़े शहरों में जाकर देखेंगे तो रमज़ान का आखिरी अशरा मतलब बिजनेस का अशरा, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में ये अशरा इबादत का अशरा है, तो इन लोगों की नज़र में ये बिजनेस का अशरा है। खुल्ला खुल्ला बोलते हैं कि हम कारोबारी लोग हैं, आखिरी अशरे में हम नमाज वमाज नहीं पढ़ सकते, तरावी वगैरह हम अदा नहीं कर सकते, आप 26 दिन एक एक पारा पढ़ते बैठेंगे तो 20 रमजान के बाद हम कहाँ से आ सकेंगे। इधर काफ़िला शुरू होते हैं तो उधर से हमारे को नमाज पढ़ने का वक्त बाकी नहीं बचता, हमारा कारोबार वो पर पहुँचता है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, ये काबिल गौर है ये बात मुसलमानों के लिए कि नबी किधर ले जाना चाहते हैं और उम्मती किधर जा रहे हैं। तो यही हाल दौर जाहिलियत में अरबों का हो गया था कि हज और उमरा बड़े तो तफरी एक खेल तमाशे की जगह समझ गए थे। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि हज और उमरे को अल्लाह के लिए पूरा करो, हज के लिए उमरे के लिए आना तो तिजारत की नीयत से, खेल तमाशे तफरी सैर गरज की नीयत से ना आना बल्कि अल्लाह की इबादत की नीयत से आना। अब उसके बाद अब जो सिचुएशन पेश आई थी उसका यहाँ पर जिक्र हो रहा है कि सरकार पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहराम खोलकर मदीने तैयबा को मुराजात फरमाई, एक साल के बाद फिर हज के लिए तशरीफ, उमरे के लिए कज़ा करने के लिए तशरीफ लाए थे। ऐसी सूरत हाल दूसरे लोगों को भी अगर पेश आ जाए क़यामत तक के लिए तो क्या करना चाहिए। मसला बयान हो रहा है कि पूरा करो हज और उमरा अल्लाह की रजा के लिए, फिर तुम घिर जाओ तो कुर्बानी का जानवर भेज दो जो आसानी से मिल जाए। क्या मतलब, अगर कोई आदमी एहराम बांधकर निकल चुका हज के लिए उमरे के लिए, रास्ते में से उसको वापस लौटना पड़ा, भी इतना सख्त बीमार हुआ कि आगे बढ़ नहीं सकता, या दुश्मन का खौफ है जैसा खौफ था हुदैबिया के मौके पर, अगर दुश्मन का खौफ है या बीमारी आ गई जिसकी वजह से आदमी जाने के काबिल ना रहे, तो उसको हुक्म दिया जा रहा है कि उसको एहराम खोल दे वापस चला जाए। लेकिन उसका तरीका यह है कि एक कुर्बानी का जानवर हरम शरीफ के हदूद में भेज दे और जानवर वहाँ ले जाकर कुर्बान कर दिया जाए। जानवर ऊंट भी हो सकता है, गाय भी, बकरी भी, यानी एहराम खोलकर वापस जा सकते हो। लेकिन अभी खादी हज के लिए निकला, रास्ते में ऐसा बीमार हुआ कि अब सफ़र करने के काबिल नहीं बचा, तो उसको क्या करना चाहिए, तरीका बताया गया कि उसको ये करना चाहिए कि कुर्बानी का जानवर हरम शरीफ को भेज देना चाहिए। हरम के हदूद में जहाँ जानवरों को ज़िबा किया जाता है वहाँ जाकर वो जानवर ज़िबा हो जाना, जब जानवर ज़िबा हो गया मालूम हो गया तो उसके बाद सर मुझाकर एहराम के बाहर निकल जाना, वो उमरा और हज नहीं हुआ, बस एहराम खोलकर वो अपने घर वापस आ गया, ये तरीका है। लेकिन शर्त क्या है यहाँ पर कि वो जानवर कहाँ ज़िबा किया जाए, हदूद हरम में, और जानवर ज़िबा होने के बाद सर मुझाकर एहराम के बाहर निकलना, जानवर ज़िबा होने से पहले नहीं, ये तरीका बताया जा रहा है। यहाँ पर क्या है, उमरा और हज तोड़ने का तरीका बताया जा रहा है। जैसा नमाज है, नमाज तोड़ने की जरूरत आएगी तो नमाज तोड़ने का एक तरीका है, क्या है, सीधी तरफ सलाम फेर देना तो नमाज तोड़ दे सकते हैं। सांप जल गया, बिच्छू आ गया, कोई अपाहिज, कोई बूढ़ा, कोई नाबीना जाकर गिर के मर रहा है, आग लग रही है, ऐसी कुछ सूरत हाल पेश आ जाए, जान जा रही है, तो ऐसी सूरत में हुक्म क्या है, नमाज तोड़ दे। कैसा तोड़ना, नमाज का तरीका बताएगा, अगर ठहरे हैं तो ठहरे हुई हालत में, बैठे हैं तो बैठी हुई हालत में, जैसी हालत में है सिर्फ एक तरफ सीधी तरफ सलाम फेर दें, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, बस खत्म, उसके बाद जो काम करना है वो काम करें, नमाज तोड़ने का तरीका है। तो यहाँ हज और उमरा तोड़ने का तरीका सिखा रहे हैं कि करना क्या चाहिए। अगर तुम हज के लिए उमरे के लिए एहराम बांधकर निकल गए और रास्ते से वापस आ जाना पड़े, अगर एहराम नहीं बने हैं तो कोई बात ही नहीं है। देखिए यहाँ पर आप घर से निकले, अभी एयरपोर्ट को नहीं गए, अभी एहराम भी नहीं बने, बीमार हो गए, घर को आ गए तो कुछ भी नहीं है, शुरू नहीं हुआ उमरा है। एहराम बांधने के बाद अगर वापस आ जाना पड़े तो उसके लिए तरीका बताया गया कि एक जानवर कुर्बानी का हरम के हदूद में भेज दो और जहाँ आप जानवरों को ज़िबा किया जाता है वहाँ वो जानवर ज़िबा हो जाए। उसके बाद फिर जानवर ज़िबा हो जाने के बाद मुंडाकर एहराम खोल दो, ये तरीका है। मौजूदा ज़माने में उलमाए अहले हदीस हमसे इस मसले में बहुत सख्त इख्तलाफ कर रहे हैं और सऊदी अरब के बादशाह की जानिब से कुरान मजीद का जो तर्जुमा प्रिंट करके फ्री तकसीम किया गया है उसमें बड़े शब्दोमत के साथ ये मसला पेश किया गया है
कि किसी भी मकाम पर जानवर ज़बह कर दिया जा सकता है, हुदूद हरम में भेजना कोई ज़रूरी नहीं है। लेकिन बिल्कुल गलत बात है, हमारे उलमा ने इसकी खतई तौर पर इजाज़त नहीं दी। फ़िक़्हे हनफी के रूह से ज़रूरी है कि वो जानवर हुदूद हरम ही में ज़बह हो। वो जो तर्जुमे फैलाया जा रहे हैं बहुत सारी औरफल बातें उसमें लिखी हुई हैं, उसमें यह भी लिखा हुआ है कि औरत अगर एहतिकाफ़ करना चाहे तो मस्जिद ही में कर सकती है, घर में नहीं कर सकती। हज़ारों लाखों करोड़ों की तादाद में पूरी दुनिया के ज़बानों में तर्जुमे फैलाए जा रहे हैं कि औरत अगर एहतिकाफ़ करना चाहे तो वो मस्जिद ही में करे। औरत भी घर में एहतिकाफ़ करी तो एहतिकाफ़ होता भी नहीं, एहतिकाफ़ मस्जिद ही में। ऐसी बातें हम पे लिखी हुई हैं तो जाहिर सी बात है कि हम उन बातों को एक्सेप्ट तो नहीं कर सकते। तो यहाँ भी जो मसला आ रहा है, ये मसला यही पेश आ रहा है कि अगर कुर्बानी के जानवर को वो जानवर को अगर ज़िबा करने की बात आ जाए, हदी को, उसको हदी बोलते हैं, हदी को ज़िबा करने के ज़िमन में हमारे अइम्मा ने यही फरमाया है कि वो हुदूद हरम ही में ज़िबा हो। आप जहाँ हैं, हैदराबाद के एयरपोर्ट में है तो हैदराबाद के एयरपोर्ट पर, बॉम्बे में है तो बॉम्बे के एयरपोर्ट पर, जहाँ है वहीं पर जानवर को अगर ज़िबा कर दिए तो इस तरह वो अहराम से बाहर होने का सही तरीका नहीं है। हुदूद हरम में जानवर का ज़िबा होना ज़रूरी है। अब उसके बाद वो जानवर वहाँ पहुँच गया, बाद अब क्या करना, जानवर ज़िबा हो जाने के बाद सर मुंजा लेगा, अहराम के बाहर निकल गए। अब यहाँ और एक सूरत हाल ये पेश आ रही है कि अगर किसी आदमी के खास सर में तकलीफ है, सर में बीमारी है उसकी, एक ऐसा आदमी है, कभी किसी को ऐसी हालत पेश आ सकती है तो मसला बयान हो रहा है, उधर हरम शरीफ में जानवर ज़िबा होने से पहले इसको यहाँ सर मुंजा लेना पड़ा तो उन्हें क्या करना, तो उसके लिए तरीका बताया जा रहा है कि जानवर को भिजा देना हरम शरीफ में ज़िबा होने, एक बात तो वो होगी। अब वो जानवर ज़िबा होने से पहले अगर यहाँ उसको सर मुंडा लेना पड़ा तो उन्हें क्या करना, फिदिया देना। क्या करना, फिदिया देना, यानी वहाँ जानवर ज़िबा होने से पहले यहाँ सर मुंडा लिया, अहराम के बाहर निकल गया बीमारी की वजह से, किसी वजह से उसकी सर्जरी ज़रूरी होगी उस दिन, विदिन 24 आवर्स उसका ऑपरेशन कर देना ज़रूरी है, तो मर जाएगा उन्हें। अब वहाँ कुर्बानी हरम शरीफ को पहुंची तक इन्हें अल्लाह ताला दरबार में पहुंच जाता, तो ऐसी सूरत में क्या कर सकते हैं। तो इस ज़मन में मसला है बताया जा रहा है कि अगर वाकईतन ऐसी सूरत हाल पेश आ जाए तो जानवर को भेज दो हरम शरीफ में ज़िबा होने के लिए, और यहाँ तुम अगर जानवर के ज़िबा होने से पहले सर मुंडा लो तो फिदिया दे देना, ये उसका तोड़ है। क्या करना, फिदिया देना। फिदिया क्या है, तो तीन किस्म का फिदिया है ऐसे लोगों के लिए। क्या फिदिया है, नंबर एक 3 रोज़े रखे बाद में सेहतमंद होने के बाद, या नंबर दो सदका दे दे, सबसे का मतलब 6 मिस्कीनों को 2 वक्त पेट भर खाना खिलाना, जो लोग ज़कात लेने के काबिल हैं ऐसे लोगों को, जो बिल्कुल साहिब हैसियत लोग हैं ऐसे लोगों की दावत करना, ये मतलब नहीं, जो ज़कात लेने के काबिल गरीब हैं ऐसे लोगों को, ऐसे 6 लोगों को 2 वक्त खाना खिलाना, नंबर दो। नंबर तीन क्या है, नुसुक। नुसुक का मतलब ये है कि एक बकरी ज़िबा कर दे, अगर कुर्बानी का जानवर कुर्बानगाह को पहुँच कर ज़िबा होने से पहले अगर तुमको अहराम खोल देना पड़े, सर मुंजा देना पड़े, तो उसके बदले में फिदिया दे दो। फिदिया क्या है, उसका 3 चीज़ें हैं, नंबर एक 3 रोज़े, अगर वो नहीं हो सकता तो 6 लोगों को 2 वक्त पेट भर खाना खिलाना, 6 लोगों को 2 वक्त पेट भर खाना खिलाना, ऐसा भी कर सकते हैं आप, उसकी कीमत भी दे सकते हैं। कीमत अगर देना है तो सदक़े फितर की मिकदार 6 फ़कीरों को कीमत देना चाहिए, सदक़े फितर की मिकदार 6 फ़कीरों को, 6 फितरों के, एक एक फ़कीर को एक एक फितरे के मुताबिक कीमत भी अदा की जा सकती है। और जामिया निज़ामिया हैदराबाद के फतवे के मुताबिक, हमारे मौजूदा ज़माने के नापतोल के मुताबिक, 1 फितरे की कीमत करीब 1.5 किलो होती है, बिल्कुल करीब करीब, या आप यूँ समझ जाइए 1.5 किलो गेहूँ, उसकी कीमत 1 सदक़े फ़ितर खराब पाती है। तो या तो 3 रोज़े रखे, या 6 फ़कीरों को सदक़े फ़ितर की मिकदार खैरात कर दे, या 1 बकरी ज़िबा कर दे, ये उसका बदला होगा। अब उसके बाद एक दूसरा मसला बयान हो रहा है, अब ये दरस इख्तिताम को पहुँच रहा है इस मसले के बयान के साथ, ये आखिरी मसला है समझिए जो यहाँ बयान हो रहा है, और ये आज हमारे दरस की आखिरी बात से जो यहाँ बयान हो रही है। अब एक दूसरा मसला, आखिरी मसला यहाँ पर बयान हो रहा है कि जब तुम अमन में हो जाओ तो जो फ़ायदा उठाना चाहे उम्र का हज के साथ, तो जो उसे मैसर हो कुर्बानी दे, फिर जैसे कुर्बानी की ताकत ना हो तो 3 दिन रोज़े रखे हज के वक्त, और 7 रोज़े घर को लौट कर आने के बाद रखे, ये पूरे 10 रोज़े हुए, रियायत उसके लिए है जिसके घर वाले मस्जिद हराम के करीब ना हो, और डरा करो अल्लाह से और जान लो कि बेशक अल्लाह ताला सख्त सज़ा देने वाला है। यहाँ पर क्या मसला बयान हो रहा है कि हज और उमरा करने वाला एक साथ हज और उमरा करे, एक ही साथ हज भी करे उमरा भी करे एक ही सफ़र में, तो उसको कुर्बानी देने का हुक्म है। यहाँ पर क्या है कि हज 3 तरह से होता है, हज को जाने वाले 3 तरह से जाते हैं, इफराद, खिरान, तमत्तो। इफराद का मतलब ये कि एक आदमी हज के लिए गया और सिर्फ हज ही का अहराम बांध कर गया, उमरे की नियत ही नहीं किया, ये कौन करते हैं मालूम आपको, ये मीखात में रहने वालों के लिए हुई है, हमारे लिए नहीं है बल्कि मीखात में रहने वालों, मीखात में रहने वालों का मतलब क्या है, मक्के मुअज्जमा के कई कई किलोमीटर दूर से 5 स्पॉटों पर 5 मीखाते हैं पूरी दुनिया भर से आने वाले लोगों के लिए, उन स्पॉट उस स्पॉट से आगे बढ़ने को मीखात कहते हैं। मिसाल के तौर पर मदीने वालों के लिए मीखात है ज़ुल्हुलैफ़ा, इराक वालों के लिए मीखात है दात इर्ख, शाम वालों के लिए मीखात है जोहफा,
نجد والوں کے لیے میقات ہے خرم، اور یمن والوں کے لیے، ہمارے ہندوستان والوں کے لیے بھی میقات ہے یلملم. یلملم یہ پورے مقامات کے نام ہے، یہ پورے نیمس آف پلیسز ہیں. یلملم ایک مقام ہے. تو وہاں تک جب ہندوستان کا رہنے والا پہنچ جائے گا، اس ڈائریکشن سے کوئی جائے گا، تو وہاں سے میقات شروع ہو جاتا ہے. حکم یہ ہے کہ میقات کے اندر رہنے والا اگر حج کرنا چاہے تو اس کو حکم یہ ہے کہ وہ صرف حج ہی کا احرام باندھے اور صرف حج ہی کرے، عمرہ نہیں کرنا چاہیے اس کو، کیونکہ عمرہ اس کو عام دنوں میں کر لینا چاہیے، دوسرے لوگوں کے لیے جگہ خالی رکھنے کا حکم ہے. تو اس کو افراد کہتے ہیں. یہ افراد کون کرتے ہیں؟ میقات کے اندر رہنے والے، ہمارے لیے نہیں. جو میجورٹی ہوتی ہے مہاجروں کی وہ تو آفاقی ہوتے ہیں. تو اب جو صرف حج کی نیت سے احرام باندھا حج کرا تو اس کو کیا بولتے ہیں؟ اس حج کو افراد کیا کہتے ہیں؟ افراد. عمرہ نہیں، عمرے کی نیت ہی نہیں ہے، خالی حج کی نیت ہے، حج کرے، اس کو افراد کہتے ہیں. افراد کون کرتے ہیں؟ میقات میں رہنے والے، مکے اور مکے کے قریب رہنے والے. ان لوگوں کے لیے حکم یہ ہے کہ ان کے لیے کوئی قربانی واجب نہیں ہوگی. ان کے لیے حج کی قربانی، آپ بولیں گے پھر قربانی کیوں دیتے ہیں؟ حج کی قربانی واجب نہیں ہوتی، مگر دس ذوالحجہ کو جو قربانی آتی ہے ہر سال صاحب نصاب مسلمان پر، وہ قربانی تو ان پر واجب ہوتی ہے. وہ بھی قربانی دیتے ہیں، حج کی قربانی نہیں دیتے، وہ عید کی قربانی دیتے ہیں. وہ ہاں اگر غریب ہیں تو معاف ہے ان کو، اگر مالدار ہیں تو عید کی قربانی دیتے ہیں، مگر حج کی قربانی ان پر واجب نہیں آتی. اب دوسرا مسئلہ آفاقیوں کے لیے ہے. آفاقیوں سے مراد جیسا بھی ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں، ذوالحلیفہ اور ذات عرق اور جحفہ اور خرن اور یلملم کے باہر رہنے والے، میجورٹی جو حاجیوں کی ہوتی ہے، میقات کے باہر رہنے والے جن کو آفاقی کہتے ہیں، آفاقیوں کے لیے حکم یہ ہے کہ وہ صرف حج کی نیت سے نہ آئے بلکہ حج اور عمرہ دونوں کی نیت سے آئے، افراد کی نیت سے نہیں آنا چاہیے. آفاقیوں کے لیے سنت یہ ہے، بہتر یہ ہے، حکم یہ ہے کہ وہ حج عمرہ دونوں کی نیت سے آئے. اب وہ کیسا آنا، اس میں پھر دو طریقے ہیں. ایک طریقہ ہے خیران. خیران کا مطلب یہ کہ ایک احرام میں دونوں نیتیں کر لیتے ہیں، عمرے کی اور حج کی، تو جا کر عمرہ کر کے سر منڈاتے ہیں. نہیں، خیران میں کیا کرتے ہیں؟ عمرہ کے بعد سر نہیں منڈاتے، احرام نہیں کھلتے، عمرہ کرنے کے بعد بھی ان کا احرام باقی رہتا ہے یہاں تک کہ حج کر لیتے ہیں. ذرا مشکل ہے اس واسطے عام طور پر وہ اس کا سجیشن نہیں دیا جاتا عام طور پر، کیونکہ اس میں تھوڑی مشقت ہے. اگر کوئی کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں، یہی سنت ہے. یعنی ایک ہی احرام میں عمرہ بھی ہو گیا، حج بھی ہو گیا، بیچ میں احرام کھولے بغیر، اس کو خیران کہتے ہیں. اور ایک طریقہ کیا ہے؟ تمتع. یعنی آفاقی احرام کی نیت اس طرح باندھا کہ میں جا کر عمرہ کر کے احرام کھول دوں گا، پھر اس کے بعد حج کی تاریخوں میں حج کا نیا احرام مان کے پھر حج کروں گا، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ تمتع کہتے ہیں. عام لوگوں کے لیے یہی زیادہ تر سجیسٹ کیا جاتا ہے، لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تمتع نہیں ہے، خیران ہے. اگر کوئی سنت کا فیض حاصل کرنا چاہے، مسائل سے واقف ہے، اپنے آپ پر کانفیڈنس ہے، اگر خیران کر سکے تو خیران ضرور کرے، کیونکہ اس میں سنت کی ایک خصوصی برکت نصیب ہوتی ہے. لیکن عام لوگ چونکہ مسائل سے واقف نہیں ہوتے اور تقویٰ اور پرہیزگاری وغیرہ میں امید نہیں کی جاتی کہ لوگ پابندی کریں گے، تو عام طور پر علماء عام لوگوں کے لیے تمتع کو زیادہ سجیسٹ کرتے ہیں. تو تمتع کا مطلب یہ ہے کہ ایک آفاقی، جیسے ہم ہیں ہندوستان کے رہنے والے، آفاقی میقات کے باہر کا رہنے والا حج کے لیے آتا ہے، حج اور عمرہ دونوں کی نیت کر کے آتا ہے. تو اگر ایک ساتھ نیت کرے تو خیران ہے، اگر احرام کھول کے دوبارہ حج کا احرام باندھنے کی نیت ہے تو تمتع ہے. ان دونوں صورتوں میں قربانی واجب ہے، ان دونوں صورتوں میں. اب یہاں پر مسئلہ سماعت کیجیے آپ. دونوں صورتوں میں قربانی واجب ہے کا مطلب یہ ہے کہ یہ قربانی عید کی قربانی نہیں ہے. اب ہر سال عید کے موقع پر قربانی واجب ہے، وہ قربانی نہیں ہے. وہ عید کی قربانی آفاقی پر نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس واسطے کہ انہیں حالت سفر میں ہے، اور مسافر پر قربانی معاف ہے. اب آفاقی سفر کر کے جب آ رہا ہے تو مسافر ہے، انہیں اس پر عید کی قربانی نہیں ہے. تو پھر وہ جو قربانی وہاں پر وہ دے رہا ہے منا میں، کہیں کی قربانی ہے؟ وہ حج کی قربانی ہے. کیوں دے رہا ہے؟ تو یہ حکم اس لیے ہے کہ عمرہ اور حج دونوں ملا کر ایک ساتھ اگر کوئی کرتا ہے، چاہے وہ خیران ہو کہ تمتع ہو، دونوں صورتوں میں قربانی واجب ہے. افراد پر قربانی نہیں ہے، افراد کرنے والے پر، میقات میں رہنے والوں پر قربانی نہیں ہے. خیران اور تمتع کرنے والوں پر قربانی واجب ہے. کئی کی قربانی ہے؟ عید کی قربانی نہیں ہے، یہ حج کی قربانی ہے. اگر عید کی قربانی ہوتی تو مالدار پر واجب ہوتی، غریب پر معاف ہوتی. یا کچھ بھی نہیں ہے، غریب رہو امیر رہو کوئی بھی رہو، پورے حاجیوں پر خیران اور تمتع کر رہے ہیں تو قربانی واجب ہو رہی ہے. امیر ہے تو بھی واجب ہے، امیر نہیں بھی ہے تو واجب ہے. آپ پڑھیں گے اگر فقیر ہے، غریب ہے، پیسہ نہیں ہے، تو انہیں کیا کرنا؟ تو اس پر بھی قربانی واجب ہے. کیسا ادا کرنا؟ تو اگر وہ قربانی ادا کرنے کے قابل نہیں، اتنا پیسہ اس کے پاس نہیں ہے، تو ایک دوسرا طریقہ شریعت اس کو یہ بتا رہی ہے کہ اگر اس کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ وہ قربانی دے سکے خیران اور تمتع کرنے والے پر، تو اس کو چاہیے کہ 10 روزے رکھے. کیسا رکھنا؟ 3 روزے حج کے دنوں میں رکھ لینا، 3 روزے حج کے دنوں میں، 7 روزے اپنے گھر کو لوٹنے کے بعد. تو پورے کتنے روزے ہوئے؟ 10 روزے. یہ قربانی کا بدلہ ہو گیا. 3 روزے حج کے ایام میں اور 10 روزے بعد میں اپنے گھر کو لوٹنے کے بعد اطمینان سے رکھ سکتے ہیں، تو یہ حج کا، یہ حج کی قربانی کا بدلہ ہو گیا. 3 روزے ایام حج میں رکھنا ہے. حج کے ایام کون سے ہیں؟ تو حج کے ایام 70 دن ہے جملہ 70 دن، یا 60 پر 8 60 پر 9 دن، کیسا. شوال کا پورا مہینہ، ذوالحجہ کا پورا مہینہ، وہ چاند 29 ہو 30 ہو، ایک دن کی کمی بیشی. شوال کا پورا مہینہ، ذوالحجہ کا پورا مہینہ،
उसके बाद ज़ुल्हज जाके 10 दिन, ये हज के दिन हैं। अगर कोई गरीब आदमी हज के लिए जा रहा है, उसको मालूम है कि मैं कुर्बानी नहीं दे सकूँगा, तो उसको चाहिए कि शव्वाल या ज़ुल्क़ादा या ज़ुल्हज जाके शुरू के 10 दिनों में 3 रोज़े रख ले। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए, हमारे उलमा बेहतर अफ़ल सूरत ये बताते हैं कि वो रोज़े हालत एहराम में रखे जाएँ। तो इसका तरीक़ा क्या होगा? इसका तरीक़ा ये है कि 8 तारीख को एहराम बांधने के बजाय ऐसा शख्स 7 तारीख को एहराम बांध ले, ज़ुल्हज की 8 को बांधने के बजाय 7 को एहराम बांधे, बांध कर 7 तारीख, 8 तारीख और 9 तारीख को 3 दिन रोज़े रख ले। तो ये हज के दिनों में है। अपने उससे पहले भी रखना है तो जितना पहले रखना चाहे रख सकते हैं, मगर एहराम भी उतना पहले बांध लेना पड़ता है। एहराम की उतनी पाबंदियाँ उस पर लागू होती हैं। पुराने ज़माने में क्या था, पैदल सफ़र करते तो लोग 1-1 महीना 2-2 महीने सफ़र में लग जाते, तो उतने महीने पहले मीकात पर गुजरने से पहले उनको एहराम बांध लेना पड़ता था। अब ये मसाइल अमल में नहीं है, प्लेन में सफ़र करने वालों के लिए तो मसाइल कोई हैसियत ही नहीं रखते, इन मसाइल की ज़रूरत ही नहीं है। कि पैदल चलने वालों के लिए ऐसे मसाइल पेश आते थे कि शव्वाल शुरू होने से पहले एहराम बांधना जायज़ नहीं है, ऐसा बोलते थे। अब शव्वाल क्या बाकायदा बिल्कुल करीब में एहराम बांधा जा रहा है। तो 3 रोज़े खास हज के दिनों में रखें और 7 रोज़े घर को जाने के बाद, हज पूरा होने के बाद घर को जाने के बाद 7 रोज़े रखें, तो जुमला 10 रोज़े कुर्बानी का बदला हो गए। ये रियायत उसके लिए है जिसके घर वाले मस्जिद हराम के करीब ना हो, यानी मसला मीखाती के लिए, आफाकी के लिए है, मसला मीखाती के लिए नहीं। मीखाती को तो जमा ही नहीं करना है उमरा और हज एक साथ, उसको तो हुक्म यह है कि वो सिर्फ इफराद ही करे और डरा करो अल्लाह से और जान लो कि बेशक अल्लाह ताला सख्त सजा देने वाला है। अजीज आलिम मोहतरम, यहाँ हज का उम्र का बयान आया है, इंशाल्लाह वक्त बहुत काफ़ी हो चुका है, 1 घंटे का हमारा दर्स होता है, 5-1.25 घंटा हो रहा है, तो हम मजबूर हैं दर्स को यहीं पर मौकूफ़ करने पर। अलबत्ता हज का उम्र का जो जिक्र आया है, इंशाल्लाह आइंदा दर्स में इन मजामीन का कंटिन्यूशन किया जाएगा। अगर आइंदा जुमा को अगर चांद हो गया, ईद अगर हफ्ते को हो गई, 29 चांद को हफ्ते को ईद हो गई, तो इंशाल्लाह ताला ईद के दूसरे दिन यानी इतवार के दिन हज़ब मामूल मगरिब के बाद दर्स मुनक़िद होगा। और अगर चांद तीसरा हुआ, हफ्ते को चांद दिखा, तो ईद के दिन दर्स नहीं होगा, उसके बाद के इतवार को इसकी तकमील होगी। यहाँ हज का और उम्र का जिक्र आ रहा है, आइंदा इतवार से अगर ईद हुई तो उसके बाद के इतवार से, नहीं हुई तो जैसा भी है मगरिब और ईशा के दरमियान दर्स होगा और उसमें इंशाल्लाह ताला बखिया मसाइल बयान होंगे। यहाँ पर उम्र का हज का जिक्र निकला है तो एक बात बोल देना ज़रूरी है कि उम्र तफसील हम आइंदा दर्स में बयान करेंगे। सिर्फ मैं यहाँ पर एक हिंट दे रहा हूँ कि उम्र काबे की छोटी ज़ियारत को कहते हैं और हज काबे की बड़ी ज़ियारत को कहते हैं। उम्र साल भर में कभी भी हो सकता है और हज के लिए 5 दिन मुकर्रर है, उन दिनों के अलावा 5 दिनों के अलावा और कभी नहीं हो सकता। और उम्र का अहराम कभी भी बनकर कभी भी उम्र कर सकते हैं। हज का अहराम बनने के लिए ज़रूरी यह है कि शव्वाल का महीना शुरू हो चुका हो, शव्वाल का महीना शुरू होने से पहले हज का अहराम नहीं बांधा जा सकता। उम्र में 2 काम फ़र्ज हैं, एक काबे का तवाफ और दूसरे सफ़ा मरवा के दरमियान सही, ये 2 काम फ़र्ज हैं। काबे का 7 मरतबा तवाफ़ करना, सफ़ा मरवा के दरमियान 7 मरतबा चक्कर लगाना, ये 2 काम फ़र्ज हैं। वो तवाफ़ के साथ 2 रकअत वाजिब तवाफ़ भी पढ़ना है। इसके लिए शर्त 2 चीज़ें हैं, एक तो एहराम और दूसरे सर मुंडाकर या बाल कटाकर एहराम के बाहर निकलना। एहराम और हल्क या खसर ये उम्र की शराइत है। और हज का जो मामला है, हज में 3 फ़र्ज़ हैं, हज में 3 फ़र्ज़ हैं। नंबर 1 एहराम, नंबर 2 खास 9 तारीख को अरफात के मैदान में पहुँचना, और नंबर 3 तवाफ़ ज़ियारत करना, 13 तारीख तक कर सकते हैं। ये 3 काम फ़र्ज़ हैं। उसके अलावा हज में 5 काम बात, ये 3 कामों में 1 काम भी अगर छूट गया तो हज हो ही नहीं सकता, ना दम दे सकते हैं ना कोई दूसरी कोई सूरत है। अगर एहराम बांधे बगैर अगर चले गए तो हज नहीं हो सकता, अगर 9 तारीख को अरफात में मीकात अरफात में वकूफ़ नहीं हुआ तो हज नहीं हो सकता, तवाफ़ ज़ियारत 2 तारीखों में नहीं हुआ तो हज नहीं होता, कुछ नहीं कर सकते, फिर आइंदा साल करना पड़ता। ये 3 काम फ़र्ज हैं। इसके अलावा 5 काम ऐसे हैं जो वाजिब हैं, अगर उनमें कमी पेशी हो गई तो कफ़ारे हैं उसके लिए। वो 5 काम वाजिब हैं, वो क्या है? वो 5 काम जो वाजिब हैं हज में, तो उसमें एक तो मीना मुज़दलिफ़ा में क़याम करना है, और नंबर 2 सफ़ा मरवा के दरमियान सही करना है। एक तो मुज़दलिफ़ा में ठहरना रात को 9 और 10 के दरमियान, और एक तो सही करना सफ़ा और मरवा के दरमियान मुज़दलिफ़ा का क़याम और सही, ये 2 काम वाजिब हैं। और इन 2 कामों के साथ रमी जिमार भी वाजिब है, शैतानों को कंकरियाँ मारना ये वाजिब है नंबर 3। और नंबर 4 हलक या खसर करवाना, यानी एहराम खोलते वक्त सर मुंडाना या कम अज़ कम पूरे सर में से थोड़े थोड़े बाल निकालना। हलक अफजल है और खसर अफजल नहीं है, यानी बाल मुंडाना अफजल है। बाल कटा कर अगर कोई उम्र के बाहर निकलता है हज के बाहर तो भी जायज़ है। ये 4 काम सबके लिए वाजिब है। क्या क्या? एक तो मुज़दलिफ़ा का क़याम, और दूसरे ये कि सफ़ा मरवा के दरमियान सही, और तीसरे ये कि रमी दिमाग शैतानों को कंकरियाँ मारना, और नंबर 4 सर मुंडाना या बाल कटाकर एहराम के बाहर हज के एहराम के बाहर निकलना। ये 4 काम पूरे हाजियों पर वाजिब है। एक 5वां काम मीकात के बाहर के रहने वाले हाजियों के लिए, आपके लिए, हमारे लिए, आफाकियों के लिए एक और काम भी वाजिब है, वो है तवाफ़ विदा, यानी हरम शरीफ से वापस होते वक्त 1 मरतबा फिर तवाफ़ करना। ये आफाकियों के लिए वाजिब है,
मीकात के अंदर रहने वालों के लिए वाजिब नहीं है। ये पांच काम वाजिब हैं, इनमें से अगर कोई एक काम छूट गया हज हो जाता है, उसके कफारे के तरीके हैं, कभी दम देना पड़ता है, कभी कुछ सदका वगैरह देना पड़ता है, ये पांच कामों में कमी पेशी हुई तो बहरहाल उसके रिप्लेसमेंट है। फराइज अगर छूट गए एहराम या वकूफ़ अराफात नौ तारीख को या तवाफ़ ज़ियारत में हुआ तो हज सरे से नहीं होता। इन पांच कामों में कोई काम अगर छूट गया, कमी पेशी होगी उसमें, तो उसके सौ तरीके हैं, हज़ारों मसाइल हैं, बहरहाल हज हो जाता है, उसका कफारा दे सकते हैं। अब उसके अलावा बकिया जो काम है वो सुन्नतें हैं, मुस्तहबात हैं, इंशाअल्लाह ताला इन मसाइल में बड़ी तफसील है, क्योंकि इन मसाइल का मज़मून अभी रुकू नंबर 24 में भी आ रहा है, तो इंशाअल्लाह आइंदा नशिस्त में और इन चंद मसाइल को भी बयान करने की सआदत हासिल की जाएगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि परवरदिगार आलम आपको हमको कुरान मजीद के उलूम की बरकतों से दुनिया में आखिरत में फैजिया फरमाए, और अल्लाह ताला आपको हमको उमरे की और हज की सआदत नसीब फरमाए। व सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व अला आलिही व सहाबतिही अजमईन व आखिर दुआ अल्लाह ताला। हज़रात अभी आपने समाप्त किया।